Assalamu alaikum and a very warm welcome at Dashboard Reporting and Analysis with Power BI Training Programs Orientation being held today at UXL Training Platform and jiske research partner hai Knowledge Tower. Mera naam Farhan Shahid Ghazi hai and I will be providing you the entire presentation of what really Power BI is and how it will help you into your career. Let us start with today's agenda. Ki aaj ki agenda mein kya kya cover hoga? First, we'll be discussing about the business intelligence concept. बिकॉज जब तक हमारे कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे बिजनेस इंटेलिजेंस के तब तक हम पावर बी आई को सही तरह समझ नहीं सकेंगे तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू कवर द कॉन्सेप्ट ऑफ बिजनेस इंटेलिजेंस देन वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट पावर बी आई एज अ टूल बिकॉज बी आई के बहुत सारे और भी डिफरेंट टूल्स हैं लेकिन वाई पावर बी आई स्पेसिफिकली बिकॉज इसके कंपेटिटर्स तो और भी हैं बट देन वाई वी आर फोकसिंग मोर ऑन पावर बी आई उसको भी हम कवर करेंगे देन वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द इमर्जिंग करियर पाथ्स ऑब्वियसली We all are focused on our career, how to accelerate our career, how to advance our career, how to get promotions, how to explore new opportunities. So we will be covering into this orientation program about emerging career paths in 2023 and beyond. Then we'll be discussing about UXL training platform and its training facilitators. Then we'll be discussing about the Power BI desktop orientation and Finally, we'll be discussing about the schedule. Now, let us understand about the business intelligence concept. Strange. Just strange. Here, we will be talking about the companies who implement data analytics, who implement data visualization, different data visualization techniques such as dashboards. How do they gain the business competitive advantage? So here we'll be discussing about the initial era of data analytics and business intelligence. Initial era means ke jab hamare paas shuru mein standard reports banti thi P&L ki ya stock report banti thi ke bhai kitna profit hua hame what was the revenue growth ya revenue kitna hua ek standard report banti thi call it back in 1970s or 50s ya jo bahut bilkul ek initial era tha jisme we were gathering all the data And then we were on based on that data, we were making organization decisions. Standard reports. उसमें हम कोशिश करके ये explore करते थे कि what happened. मतलब क्या हुआ? Now important thing is कि what happened past के बारे में discuss. कि भाई जो data आ जाता था मिसाल के तौर पे वो जो खाते जिसको बोलते हैं खाते जो होते हैं या जो एक manual जो book manual accounting जो एक होती थी उसमें जो है वो एक accounting examiner अब तो खैर ये बहुत सारी और भी different fields में apply हो सकता है तो वो सारा मैनुअल वर्क के ऊपर हम डेटा रिकॉर्ड होता था और पास्ट को हम एनालाइज कर रहे होते थे और उसमें से जो पास्ट का डेटा जो आता था उसमें से हम जो है वो फिर फर्दर एडहॉक रिपोर्ट्स बनाते थे एडहॉक रिपोर्ट्स मिसाल के तौर पे एक प्रॉफिट एंड लॉस की स्टेटमेंट है जिसमें इनकम है रेवेन्यू और रेवेन्यू के साथ एक्सपेंसेस है ठीक है रेवेन्यू के साथ जो एक्सपेंसेस है तो हमें उस एक्सपेंसेस में ये लगा कि भाई मिसाल के तौर पर एक रिटेल बिजनेस है इफ इट्स अ रिटेल बिजनेस तो रिटेल में दे आर पुटिंग इन के वेयरहाउस स्टाफ सैलरीज अब ये एक्सपेंस एक मेंशन है वेयरहाउस स्टाफ सैलरीज नाउ दे आर सेइंग सडनली दे आर सीइंग दिस स्टैंडर्ड रिपोर्ट इन दिस स्टैंडर्ड रिपोर्ट दे आर सीइंग के इन एक्सपेंसेस द वेजेस एंड सैलरीज ऑफ वेयरहाउस स्टाफ इज वेरी हाई नाउ दे विल रिक्वेस्ट द वेयरहाउस मैनेजर और द वेयरहाउस टीम टू शेयर द सैलरीज पेबल data who got the salary and what are the salary package so that they want to analyze ke kahan pe salaries jo hai wo zyada hain aur kaun se staff members jo high paying salary hain taki wo kisi tarike se analyze kare ki is this viable option or shall we cut down the staff members to make those decisions they used to take out the ad hoc reports from the standard report of P&L uske baad they would do the query drill down Now this is the example when I started informing you about the salary payable of a warehouse. Now they are trying to actually see those names of those staff members who are adding into that salary bill, and they are trying to dig deep down as to what really happened, right? And trying to find out where exactly is the problem. For instance, along with that, they will also try to see some other expense which is very high. They will go into the detail of that expense particular as well. But most important thing that they are analyzing the past trend, jo ho chuka, because the bill has already happened. Now they are analyzing the past data, right?
Then based on that, they also, based on that past data, they started setting their alerts as well. Maybe in the warehouse, they started realizing that stock level, if certain level of stock goes down, so there should be an alert that is set. कि भाई अगर 1 million का अगर stock है और अगर वो 1 million के stock से कम हो जाएगा तो automatic एक alert आ जाए system में कि the stock level is going down so that they can fill the stock back in. ताकि वो फिर आगे sales अपनी कर सकें. अगर stock होगा ही नहीं और वो alerts generate नहीं हुए होंगे तो फिर obviously the management will get into trouble because they will not be able to sell. Inventory नहीं है उनके पास, right? तो ये मकसद है कि different जो है वो अब जितना जितना वो अपने business intelligence के system को जो है वो सोफिस्टिकेट करते जा रहे हैं उतना ज्यादा उनको कंपेटिटिव एडवांटेज मिलता जा रहा है मार्केट से. अगर वो अलर्ट सेट करेंगे तो कंपेटिटर के पास वो स्टॉक नहीं है और उसने अलर्ट सेट नहीं किया, लेकिन अगर बिजनेस ए ने स्टॉक सेट किया हुआ है अलर्ट उसके ऊपर तो वो ऑब्वियसली ज्यादा कंपेटिटिव हो जाएगा, वो ज्यादा अपनी सेल्स कर सकेगा, राइट? तो उन्होंने जितना जितना बिजनेस इंटेलिजेंस का फायदा उठाया उतना ज्यादा उनको कंपेटिटिव एडवांटेज मिलता गया. दे आर बेटर ऑफ फ्रॉम द बिजनेस जो कंपीटिंग बिजनेस. इसके साथ साथ हम जो है यहाँ पे जो चीज एनालाइज कर रहे हैं वो ये कि ये सारी चीजें जो डिस्कस हो रही हैं वो सारी एट ऑपरेशनल लेवल हो रही हैं. दिस इज द की कि स्टैंडर्ड रिपोर्ट्स, एडहॉक रिपोर्ट्स, क्वेरी ड्रिल डाउन, अलर्ट्स, दीज ऑल डिफरेंट थिंग्स आर हैपनिंग एट ऑपरेशनल लेवल. बट एज यू ऑल नो दैट इन एवरी ऑर्गेनाइजेशन देर इज एन ऑपरेशनल स्टाफ and there is an strategic level staff as well, which means the CEO level, CFO level, chief operations officer, like the ones who have to take into account the strategy into their work, right? So now at that strategic level, they are going to analyze about the statistics. Ke bhai statistics kya hai business ke, bhai why is this happening? क्यों ये ट्रेंड्स ऐसे हो रहे हैं कि मिसाल के तौर पे टेक अ सिचुएशन ऑफ कोविड. अब कोविड में इट रियली इफेक्टेड द सप्लाई चेन ऑफ बिजनेसेस. सप्लाई चेन का काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स हो गए थे. अब मिसाल के तौर पे अगर कोई फार्मास्यूटिकल बिजनेस है और उस फार्मास्यूटिकल बिजनेस में अगर कोई एक ऐसा इंग्रीडियंट है जो उस मेडिसिन में इम्पोर्ट होता है, उसके बगैर वो मेडिसिन बन ही नहीं पाती, तो दैट मीन्स कि वो अगर वो बनी नहीं पाती उस इंग्रेडिएंट के बगैर तो फिर वो सेल कैसे करेंगे. तो दैट मीन्स कि वो सप्लाई चेन का जो कोविड का एक इंपैक्ट है उस फार्मास्यूटिकल कंपनी में वो थ्रू. तो ये सारी चीजें जो एनालाइज होती है वो स्टैटिस्टिकल है कि भाई क्योंकि सप्लाई चेन में इशू आ रहे हैं. ये एक मैं आपको एक और पहले मैं रिटेल के बिजनेस का एक एग्जाम्पल दे रहा था, अब मैं आपको एक फार्मास्यूटिकल का एग्जाम्पल दे रहा था कि डिफरेंट वैरायटी हो. अब फार्मास्यूटिकल देते तो दे आर सेटिंग एट द बोर्ड लेवल. तो भाई ये क्यों सप्लाई जो वेयर हाउस कहेंगे सर वो हमारे पास तो इंग्रेडिएंट ही नहीं इंपोर्ट हुआ तो हम इसकी वजह से नहीं बना पा रहे वो मेडिसिन. तो यहाँ पे स्ट्रेटेजी की तो ठीक है, वो सोचेंगे कि अल्टरनेटिव रूट्स क्या हो सकते हैं, क्या इस मेडिसिन का जो ये इंग्रेडिएंट है क्या हम यहाँ पे पाकिस्तान में बना सकते हैं या नहीं बना सकते, क्या कोई इसकी ऑल्टरनेट सोल्यूशन हो सकती है. तो एट दैट बोर्ड लेवल दे आर थिंकिंग अबाउट स्टैटिस्टिकल एनालिसिस, बट फॉर दैट दे नीड डेटा. If they do not have the data, then they are not able to analyze. They are not able to do the statistical analysis, right? But based on this, the most important thing for the board level is that what happens about the future. Operation is thinking about daily basis. Operation is thinking about daily tasks. But strategy is thinking about future. That what is the sustainability of the organization? If something is not right, then how can we correct it? And based on what are the forecasting results of this? How do we forecast the future trends? ये सारी जो different और अगर ये trends continue हुए, तो फिर how will business be affected? Affected adversely or will it be affected positively? So these are the different questions that management thinks is, and based on that, then it starts predicting. Like scenario A, scenario B, scenario C. If this situation happens, then these are the outcomes. If situation B happens, then this outcome may come. If situation C, if ye predictive analysis kaise ho rahi hai? Sir, these are the different techniques jisme Power BI comes. Because Power BI starts not only at the standard report and this level, but it goes down to predictive work. Predictive modeling, and most important, after predictive modeling, it also goes to the optimization level.
when we are now trying to whatever the final decision the management has taken, how can bhai jaan apne mic ko off kar do yaar. Like for example, they have made a decision, okay, we will choose a supplier, this particular supplier, because it's cost effective and it has got right credentials as well. But now how can they make sure that the quality of that same the decision that they make, how can they make it optimized? Maybe usko costs mein aur bhi further down kar sakte hain, different or techniques apply kar sakte hain. So how to optimize, but that all will happen at the strategic level aur usme sara involve ho raha hai Power BI ya Power BI jaise different tools. So maksad kehne ka kya tha ke from the operational level where we are going for the standard reports to the optimization level, we are using Power BI jaise tools taki hame data analytics mil sake aur hum jo hai wo usme se business ki growth ke bare mein different decisions bana sake. Okay, so this is very important for you all to know ke the companies have really made a transition over the time period. Now previously company did not even have ERP, companies ke paas softwares bhi nahi the, lekin pichle 10 12 saalon mein ya 20 takriban 15 se 20 saal jo hue hain 2000 ke baad ka era aap kahein, usme ye hua hai ke companies ne ERPs implement kiye hain, companies ne software implement kiye hain, but ab hum us data ka kya karein? Data to record ho gaya ERP mein, right? Softwares bhi aa gaye, lekin what next? Now if I'm talking to the CEOs, the CEO is saying that we have implemented all systems. We have got the Oracle, we have got the SAPs, we have got the Microsoft Dynamics, but now what next? So this is where the solution comes in of Power BI. Because now what's next is that they should start analyzing their business so that they can do the trend analysis and start working on providing a meaningful analysis so that they can take robust decisions and help organization grow. And not only grow, but with a sustainable growth, the growth that ensures the continuity of the business for a very for a foreseeable future, and for a growth that keeps on adding the sustainability, matlab sustainable business. Theek hai na? To wo kab hota hai? Jab aap apne paas data analytics strong kar lete hain, jab aap apna power is tarike ki different solutions ko apply karte hain, to phir obviously you start making sure ke jo hai wo business grow कर रहा है. तो इसके साथ साथ अब हम next understand करते हैं कि why Power BI is a tool. अब देखें इसमें एक चीज तो important ये है जानने की कि Power BI के साथ साथ जो है और भी different tools हैं, जैसे Tableau है, ठीक है ना, उसके अलावा Click का भी एक software है जो कि अभी मुझे शायद कुछ बता रहे थे, उसके अलावा खुद SAP का अपना भी BI का module है, Oracle का भी अपना एक BI tool है, ठीक है ना. तो इन ERPs के अपने भी BI tools हैं, ठीक है ना. लेकिन क्यों Power BI ज्यादा हेल्पफुल हो जाता है, क्यों Power BI जो है ना इज क्यों, क्योंकि वो अब जो है वो हम इस पे स्लाइड में फर्दर जानते हैं कि स्टिल द कंपनीज डू नॉट गो फॉर दोस BI tools, दे चूज टू गो फॉर Power BI. व्हाई? नंबर वन, इट हेल्प्स इन इंप्रूविंग द डिसीजन मेकिंग. व्हाई? बिकॉज इट्स वेरी यूजर फ्रेंडली एंड इट इज एंड यूजर ड्रिवन. What do we mean by end user driven? जी आप बता सकते हैं कि ये Microsoft Power BI को अगर मैं बोलता हूँ कि end user driven है, तो what do we mean by that? कि end user driven means कि even जो end user जो मतलब actual report जो बना रहा होता है Power BI को, उसको भी कोई coding सीखने की जरूरत नहीं है, ना ही उसको कोई technical इतना ज़्यादा IT background होने की जरूरत है. Power BI बनाया उसके लिए कि चाहे कोई भी किसी भी background का बंदा हो, as far as वो drag and drop करके अपनी reports बना सकता है Power BI में. Different dashboards, complicated IT degrees or IT जो है वो certifications इतना ज़्यादा वो complicated नहीं है. Anybody who is from even non-IT background, obviously basic knowledge हो, it's not that you will have a completely zero knowledge of IT, but ये कि जैसे Microsoft Excel है, Microsoft Excel एक end user driven application है, कोई भी end user होता है, चाहे उसका कितना भी background हो, आपको Microsoft Excel में कोई coding नहीं करनी पड़ती, आप simple formulas लगा देते हैं. उन फॉर्मूलास के ऊपर एमएस एक्सेल आपको जो है वो आंसर दे देती है, राइट? आपको ऐड करना है, वो जो ग्राफ बनाने वाली जो टेक्निक हम इन ट्रेनिंग में सिखाएंगे, उसके लिए आपको आईटी बैकग्राउंड की जरूरत नहीं है. वो एक कोई भी बंदा अगर थोड़ा सा ट्रेनिंग लेगा, अपने आप को सीखेगा, तो वो ड्रैग एंड ड्रॉप बेसिस पे इतना अच्छा उन्होंने सिस्टम बनाया हुआ है. ट्रेनिंग तो जाहिर है चाहिए होती है, अगर ट्रेनिंग कुछ भी नहीं है बिल्कुल एंड यूजर में, तो फिर तो आप डायरेक्टली डाउनलोड करो और शुरू ही कर दो, राइट? वो जाहिर है, यू नीड टू ऑब्वियसली ट्रेन योर सेल्फ
हमारे पास यहाँ पे एक पार्टिसिपेंट है, उनका एक क्वेश्चन आया है कि वो कह रहे हैं कि अगर किसी को स्टैटिस्टिकल बैकग्राउंड ही नहीं होगा तो वो फिर कैसे अपने डैशबोर्ड बना सके, क्योंकि उसके पास कोई स्टैटिस्टिक्स की नॉलेज ही नहीं है। तो दिस इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू से है कि ये जो स्टैटिस्टिक्स की नॉलेज या ये जो पार्ट आपको चाहिए होता है, ये आपको डेटा साइंस में चाहिए होता है। डेटा साइंस एक ऑब्वियसली ऐसी फील्ड है जिसमें फिर आपको स्टैटिस्टिक्स, लेकिन यहाँ पे तो हम प्योरली पावर बीआई पे बात कर रहे हैं, जिसमें आप पावर बीआई पे डैशबोर्ड्स कैसे बनाएंगे उसके लिए जरूरी नहीं है कि आपके पास स्टैटिस्टिक्स की नॉलेज हो, आपके पास बेसिक आईटी स्किल्स होने चाहिए। हाँ, इतना है कि एमएस एक्सेल में पिवट टेबल तक की नॉलेज होनी चाहिए आपके पास, तो फिर जो है वो आप इजीली जो है ना आगे कर सकते हैं। बट द पॉइंट दैट आई वाज ट्राइंग टू मेंशन हियर इज कि नो कॉम्प्लिकेटेड आईटी सर्टिफिकेशंस और नो कॉम्प्लिकेटेड कोडिंग्स ऑफ आईटी मेक्स इट इजी टू एक्सेस एंड शेयर इंफॉर्मेशन। ऑब्वियसली वेदर यू आर हियर इन दुबई और यू आर इन कराची और यू आर इन न्यूयॉर्क, wherever you are, you can easily access Power BI because Power BI is a cloud-based application and a desktop-based, dono option hai isme. So cloud-based application mein fayda ye hota hai aapko ki aap kahin bhi hain, all you have to do is just log in on the website and you can easily jo hai wo access and share the information with your colleagues and team members. It enables the real-time analysis. Dekhen, ab jo daur aa gaya hai, wo hai second-ho ka. Agar aapke paas seconds mein data nahi hai, to aap जो है वो बिजनेस में कामयाब नहीं हो सकेंगे। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखें, ये वही स्लाइड आ गई यहाँ पे, ऑप्टिमाइजेशन एंड प्रिडिक्टिव मॉडलिंग। ये ऑप्टिमाइजेशन और प्रिडिक्टिव मॉडलिंग तभी हो सकती है जब आपके पास रियल टाइम में डेटा सारा हो, आप ताकि उसकी जो है ना उसके ऊपर एनालिसिस करें और अपने डिसीजन को उस हिसाब से मोल्ड करते हुए जाए। राइट, इफ यू हैव लेट्स से बिजनेस दैट हैज गॉट लॉट ऑफ लोकेशंस, जिसमें से जो है वो आपको आता है, मिसाल के तौर पे आपका जो है वो रियल इस्टेट का बिजनेस है और रियल इस्टेट की आपके डिफरेंट बिल्डिंग के प्रोजेक्ट्स हैं, तो डिफरेंट बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स में से आपको कितना रेंटल आ रहा है, कितना आपको जो है वो कितनी है जो लीज पे है, या वो सारी जो डिफरेंट एनालिसिस होगी वो आपको मिसाल के तौर पर रियल टाइम अगर मिलेगी, तो फिर आप जो है ना उसके हिसाब से थोड़ा सा डिसीजन, भाई किसके ऊपर मार्केटिंग पे ज्यादा स्पेंड करूँ, किसके ऊपर मार्केटिंग कम करूँ। राइट, तो इस तरीके के डिफरेंट जो क्वेश्चन है वो आपके रियल टाइम में होते जाते हैं answer once you start implementing Power BI in your organization. Reduces the risk of bottleneck. Now this is quite an interesting point. आपने ये realize किया होगा जब आप data से काम कर रहे होंगे कि बहुत सारी ऐसी data होती है जो कि इतनी ज्यादा useful नहीं होती, लेकिन वो फिर भी system में store हो रही होती है। मिसाल के तौर पर कुछ ऐसे columns होते हैं, कुछ ऐसी data होती है जो कि record हो रही होती है, ERP record कर रहा होता है, like time and date का कोई एक ऐसा टाइम एंड डेट तो एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, लेकिन इसके अलावा कोई ऐसा आइटम जो कि आपकी ईआरपी में रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है, लेकिन आप उसको यूज नहीं करते, तो ये आपको ऑटोमेटिकली ये बताएगा कि भाई दिस इज द डेटा दैट यू डोंट यूज, सो उसको जो है ना उस डेटा को आप हटा दें, तो इससे क्या होगा कि आपका सिस्टम एफिशिएंट हो जाएगा। डेटा मतलब अनयूजफुल डेटा जो रिकॉर्ड हो रही है वो ये हाईलाइट करके बता देगा आपको कि भाई अकॉर्डिंग टू आवर एनालिसिस इन पावर बीआई, और वो पूरा सजेस्ट करेगा आपको कि दिस डेटा यू, अक्सर हमारे पास अगर स्मार्टफोन यूज हो रहा होता है तो स्मार्टफोन में भी अक्सर आपने अगर शायद एक्सपीरियंस किया हो कि वो आता है दिस ऐप इज कंज्यूमिंग लॉट ऑफ बैटरी एंड यू आर नॉट यूजिंग, या दिस ऐप यू हैवंट यूज्ड इन अ मंथ, ऐसे करके ना वो स्मार्टफोन भी आजकल एनालिटिक्स दे रही होती है, तो वुड यू लाइक टू डिलीट इट और या वो ऐसे कुछ इस तरीके से, तो ये भी इसी तरीके से कर रहा होता है पीछे के भाई कौन से डेटा सेट से जो आप यूज कर रहे हैं अपने सिस्टम में, कौन से डेटा सेट आप यही यूज कर रहे हैं, जो नहीं यूज करे वो आपको ऑटोमेटिकली बताएगी और उनको आप डिलीट कर दें। क्यों? क्योंकि वो आपकी जीबीज एक्स्ट्रा काउंट हो रही है, स्पेस भी ले रहा है, आपके सिस्टम को स्लो भी कर रहा है और आपके काम का भी नहीं है, तो फिर क्या फायदा। तो रिड्यूसेस द रिस्क ऑफ बॉटलनेक बहुत आजकल इंपॉर्टेंट हो गया, क्योंकि हमारी डेटा जितना स्लिम और जितना ज्यादा ट्रिम्ड और जितना ज्यादा यूजफुल होगी उतना ज्यादा हम इफेक्टिवली काम कर सकें, तो ये भी एक बड़ा एक एडवांटेज होता है पावर बीआई के। और ये ऑब्वियसली नेक्स्ट पॉइंट इससे कनेक्टेड है कि हेल्प्स आइडेंटिफाई वेस्ट इन द सिस्टम, वो डेटा जो किसी काम का नहीं है, आप यूज भी नहीं कर रहे हो उसको, तो प्रोबेबली ये आपको उसका हाईलाइट करके बता देंगे, एंड यू कैन रिड्यूस और डिलीट दोस वेस्ट डेटा सो दैट यू कैन मेक योर सिस्टम मोर इफेक्टिव एंड एफिशिएंट। सो नाउ लेट अस अंडरस्टैंड कि ये पावर बीआई हाउ डज इट वर्क, काम कैसे करता है। सबसे पहले तो इट कनेक्ट्स, ट्रांसफॉर्म्स एंड एनालाइजेस मिलियंस ऑफ रोज। कनेक्ट्स मींस इट कनेक्ट्स विद डिफरेंट ERPs, चाहे वो क्लाउड हो, क्लाउड बेस्ड एप्लीकेशन हो, चाहे आपकी वेबसाइट हो बिजनेस की, चाहे आपका जो है वो Oracle हो या फिर SAP हो या फिर और भी, मतलब वॉट एवर,
बहुत सारी अनलिमिटेड एमएस एक्सेल में आपकी सोर्स हो डेटा की, उसको आप कैसे कनेक्ट कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं. व्हाट डू वी मीन बाय ट्रांसफॉर्म? ये पूरा एक प्रोसेस होता है जिसका नाम है ETL. व्हाट डज ETL स्टैंड फॉर? एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म लोड. का मकसद क्या है कि आपके पास जो डेटा आता है वो जो है वो बाज़ूकात इट्स नॉट क्लीन. मिसाल के तौर पे एक बिल्कुल बेसिक एग्जांपल लेंगे ताकि हमारी ऑडियंस को क्लैरिटी आ सके. आप डेटा गैदर कर रहे हैं NIC का, पाकिस्तान NIC नंबर, CNIC नंबर. अब कोई होगा जो CNIC नंबर लिखेगा 42301, 5 डिजिट है उसके बाद डैश 64. कोई लिखेगा 423016 डैश हटा देगा, कोई आखिर में डैश डाल देगा. तो मतलब एक NIC नंबर है और उस एक NIC नंबर में कभी डैश आ रहा है, कभी नहीं डैश आ रहा, कभी बगैर डैश के है, कभी वो 6 डिजिट का था तो उसको 7 डिजिट का या तो उसको 6. तो मकसद क्या है, आपके पास डेटा कैसा आ रहा है? अनक्लीन डेटा. जब आप तब तक एनालाइज कर ही नहीं सकते डेटा को जब तक वो एक एग्जैक्ट फॉर्मेट में ना हो. तो एक्सट्रैक्ट, आपने पहले NIC की डेटाबेस का दिया डेटा बैंक, चाहे वो एमएस एक्सेल से ले लिया, चाहे ERP से ले लिया, चाहे वेबसाइट से ले लिया, NIC नंबर तो आपके पास आ गए. ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफॉर्म मींस नाउ यू आर क्लीनिंग द डेटा. उसमें डैश ऐड कर रहे हैं, भाई सारे मुझे जो है वो NIC नंबर वो चाहिए जिसमें डैश होना चाहिए. तो सारे जो NIC है चाहे उसमें डैश होगा चाहे डैश नहीं होगा, ये आपको ETL के ट्रांसफॉर्म के पोर्ट में आप सारों में डैश ऐड कर देंगे. वो कैसे करेंगे, वो ऑब्वियसली पावर बी में टेक्निक होती है जो आगे चल के आपको कवर कराई जाएगी. लेकिन मकसद क्या है कि एक्सट्रैक्ट, आपने एक्सट्रैक्ट किया NIC की डिटेल्स, ट्रांसफॉर्म किया, डेटा को क्लीन किया, डेटा को नॉर्मलाइज किया. ये एक वर्ड होता है डेटा नॉर्मलाइजेशन. तो डेटा को नॉर्मलाइज किया, उसके बाद लोड कर दिया. लोड ETL, एक्सट्रैक्ट किया NIC को, ट्रांसफॉर्म किया मतलब क्लीन किया, नॉर्मलाइज किया. लोड मीन्स अब आपने पावर बी में लोड कर दिया ताकि आप उसको फिर उसके डैशबोर्ड बना सकें और उसको एनालाइज कर सकें. तो ये पूरा प्रोसेस जो है उसको कहते हैं ETL, एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म एंड लोड. तो ये पावर बी आई की खुसूसियत कुछ है ऐसे. हमारे पास ऑडियंस जो सवाल करती है कि सर ये तो सारा काम हमारा एमएस एक्सेल में हो रहा है, NIC तो मैं एमएस एक्सेल में भी क्लीन कर देता हूँ, तो ये कौन सी बड़ी बात होगी? पावर बी आई क्यों करूँ यूज? मेरा काम तो एक्सेल में बड़ा अच्छा चल रहा है, वाई शुड आई यूज पावर बी आई? द थिंग इज दैट के एमएस एक्सेल works with a data of certain limit. एक certain limit है जहां तक MSSL काम करती है, जहां पे millions and trillions of rows की बात आ जाती है, जहां पे big data की बात. अब आपका जो है वो पूरा data जो है वो तो पूरा आपको जो है वो Power BI में जब आप नादरा जैसी databases Power BI को use करेंगे. क्यों? क्योंकि उनके पास इतना ज्यादा data है, उनके पास क्या है, big data है. Power उनको जो है वो तो Excel is limited. वो कहते हैं एक जगह पे आके जो है वो पर जल जाते हैं. तो ये वही है कि भाई एक्सेल के एक जगह पे आके पर जल जाते हैं, उसके बाद जो है ना आगे तो फिर पावर भी चाहिए आपको. आई एम टेलिंग यू इन अ वेरी बेसिक लैंग्वेज सो दैट यू कुड अंडरस्टैंड कि वो फिर उसमें फिर आपको पावर भी की जरूरत पड़ती है, राइट? सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड फर्दर कि यू कनेक्ट, ट्रांसफॉर्म एंड एनालाइज द होल डेटा, देन यू डिफाइन कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस यूजिंग डेक्स. ये हमारे पास यहाँ पे पार्टिसिपेंट्स में एक ऑलरेडी थे जिन्होंने डेक्स की बात भी की थी. पावर बी आई की अपनी लैंग्वेज है विच इज कॉल्ड डेक्स. तो वो डेटा एनालिसिस एक्सप्रेशन को हम जानेंगे कि उसमें क्या, और बिलीव यू मी इट्स अ मैजिक. नाउ दैट हमारा जो है नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, विजुअलाइज द डेटा. व्हाट पावर बी आई एज अ टूल इज वर्किंग, इट्स अप्लाइंग द ETL प्रोसेस, एक्सट्रैक्ट, ट्रांसफॉर्म, लोड, एंड देन इट इज थ्रू पावर क्वेरी एडिटर. क्वेरी एडिटर एक आता है, उसमें यू अप्लाई डिफरेंट डेक्स की कमांड्स. After that, you start visualizing the data. ये एक पूरा step one, step two, step three process है. अब वो process कैसे apply होता है, obviously वो भी will be covering later on कि किस तरीके से जो है वो ये आप steps apply करके अपने जो है वो skills को इजाफा कर सकते हैं, skills में, ठीक है? अच्छा, अब हम discuss करते हैं about the benefits of Power BI. कि benefits क्या हैं? So these are one of the benefits of Power BI. Obviously we have all gone through this as well in this जो है वो demo. कि ये क्यों इजी टू यूज है, कैसे आपके लिए कॉस्ट इफेक्टिव है. ऑब्वियसली इट्स अ प्रीमियम बेस्ड एप्लीकेशन, तो आपका जो है वो 60 डेज का ट्रायल होता है और उसमें जो है यू कैन यूज दिस एप्लीकेशन. आफ्टर दैट ऑब्वियसली यू विल हैव टू पे. और शेयरिंग करने के लिए या क्या वो, उसके लिए आप जो है वो $10 पर मंथ आपकी जो है वो एक सब्सक्रिप्शन फीस होती है. एंड देन ऑब्वियसली इसमें फर्दर सब्सक्रिप्शन प्लान्स भी हैं. नाउ लेट अस अंडरस्टैंड अबाउट व्हाट इज पावर बीआई फ्रॉम द माइक्रोसॉफ्ट वेबसाइट इटसेल्फ. माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट क्या बोलती है? देखें,
मैं जो भी आपको बोलूंगा पावर बीआई के बारे में, लेकिन जो माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट बोलती है ऑथेंटिक सोर्स के भाई, क्योंकि पावर बीआई एज एन एप्लीकेशन दैट इज ऑब्वियसली कंट्रोल्ड एंड विच इज वन ऑफ द प्रोडक्ट्स ऑफ माइक्रोसॉफ्ट एज अ बिजनेस. माइक्रोसॉफ्ट जैसे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, एमएस एक्सेल या क्या, इसी तरीके से माइक्रोसॉफ्ट पावर बीआई है. पावर बीआई माइक्रोसॉफ्ट का ही एक प्रोडक्ट है. सो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड व्हाट पावर बीआई इज फ्रॉम द माइक्रोसॉफ्ट वेबसाइट इटसेल्फ, कि माइक्रोसॉफ्ट क्या बोलती है पावर बीआई के बारे में, राइट. तो यहाँ पे एक जो है वो हम क्विकली जो है वो एक वीडियो भी देखेंगे, बट बिफोर दैट आई लेट यू नो कि माइक्रोसॉफ्ट अकॉर्डिंग टू माइक्रोसॉफ्ट वेबसाइट पावर बीआई इज अ बिजनेस इंटेलिजेंस प्रोडक्ट which bridges the gap between data hai aapke paas, you have the data but you are not able to make a decision. Why? Because you cannot visualize the data. So it bridges the gap between the data itself and the decision making, so that you can then visualize the data, and then after visualizing that data through dashboards, then you can make decisions, right. Then it obviously includes the desktop and web based application. Ye maine aapko pehle bhi bata diya tha iske bare mein ki isme dono versions available hai, desktop bhi hai aur web based bhi hai. Now let us get to know about Power BI ke jo hai wo ke what is Power BI. Now let us understand this. Main ek choti si video play kar Anna, CEO of a popular rideshare company. Her team is exploring bringing a new idea to market, Tailspin, a service that would drive people's pets to and from veterinary appointments. This is Malia, Donna's business intelligence manager. To understand the viability of their new venture, Malia will need to analyze data, a lot of it, and share it with Donna and her leadership team. Literally trillions of rows and rows about customers' recent trips to vet offices and which existing riders live more than half a mile from a veterinarian. She'll need to analyze a petabyte of data. Using Power BI, without needing to learn any new skills, Malia is able to use the data stored in Synapse Analytics, where the trillions of data points are stored, and access raw, historical data about every trip. To help the analysis, Malia also needs to mash up the company's data with a public data source for pet ownership data. She seamlessly integrates it alongside her existing rideshare data, all in Power BI. Using big data capabilities in Power BI, Malia can connect to massive amounts of data, combine it with other sources, prep data with ease, and transform and organize massive amounts of data with Power Query at a fraction of the cost, time, and expertise previously required. She sets up a model to determine the average number of pets per household in any given postal code, and then easily transforms Power BI data into an interactive visualization and creates a beautiful report to share with Donna. Analyzing data from both the data warehouse and the external sources, Donna uncovers the insights needed to make the decision to proceed with Tailspin. Donna and her team are excited about the revenue potential of this service and get started on a launch plan right away. Quickly go from data to insight to action. Any data, any way, anywhere. Business intelligence like never before. Video abhi humne dekhi. What is the basic thing that you understood from this? Agar aap chat box mein likh dein ek dafa. के जो है वो व्हाट इज द समथिंग दैट इज दैट रियली इंट्रीग्ड यू एंड व्हाट इज समथिंग दैट यू लर्नड फ्रॉम इट के जो है वो व्हाट इज समथिंग बिकॉज़ देखिए एक नया बिजनेस है उसको जो है वो अपॉर्चुनिटी मिली एक पाइपलाइन में एक रेवेन्यू है तो उसको एनालाइज करना चाहता है बट दे स्टार्टेड यूजिंग क्लाउड बेस्ड डेटा उन्होंने एनालाइज की और जो है वो उन्होंने डिफरेंट ईआरपी से डेटा ली और फिर उस मिलियंस ऑफ मिलियन रोड्स को एनालाइज किया विद इन मिनट्स वो उन्होंने डेटा रिपोर्ट बनाई और सीईओ ने अप्रूव कर दिया कि यस this project is profitable for them. This all happened because Power BI was there to help them and guide them. So Power BI really helps you in saving a lot of time. And most importantly, yes, Arstan Abhi, that is wonderful. Ek dafa aapke is point pe toh, I would love to do a virtual clapping because this is something that I'm trying to re-emphasize again and again, ke integration of huge data. Chahe wo kitni bhi sources se ho, data web-based ho ya kahin se bhi ho, तो वो आप उस पूरी डेटा को जो है आप आराम से जो है वो एनालाइज कर सकते हैं विदाउट एनी फर्दर हर्डल एंड विदाउट एनी फर्दर इशू. ठीक है, अब हम डिस्कस करते हैं अबाउट जो है वो इमर्जिंग करियर पाथ्स कि भाई ये जो है वो ये पावर बीआई का कोर्स करने के बाद व्हाट आर द डिफरेंट करियर पाथ्स दैट यू मे गो फॉर. अकॉर्डिंग टू द वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रिपोर्ट फ्यूचर ऑफ जॉब्स रिपोर्ट 2020
ये कहती है कि ग्रोइंग जॉब डिमांड्स कौन सी हैं, उसमें नंबर वन पे इज डेटा एनालिस्ट एंड डेटा साइंटिस्ट। अब हमारे पास एक ये आता है कि सर बेरोजगारी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, हमारे पास अपॉर्चुनिटीज नहीं है, हमें जो है वो रोजगार नहीं मिल पा रहा, मैं पिछले 3 महीनों से बेरोजगार हूं। भाई बेरोजगार का आप हैं, इसका मतलब ये है कि आपने सही तरह अपने आप को ट्रेन नहीं किया, आपने अपने आप को रेडी नहीं किया जॉब के लिए, वरना जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत हैं। दिस इज द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू हाईलाइट है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम क्या बोलता है, 97 मिलियन न्यू अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं इन नियर फ्यूचर, दैट इज अ लॉट। और ये तो वो है जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम अपनी ग्लोबल लेवल पे बोल रहा है। हमारे पाकिस्तान में आईटी इज ग्रोइंग रैपिडली, आप जिस ऑर्गेनाइजेशन में जाएं वहां पे कुछ ना कुछ आपको डेटा एनालिटिक्स से रिलेटेड कोई ना कोई रोल मिलेगा, लेकिन क्या आप उसके लिए रेडी हैं या नहीं है? आर यू रेडी फॉर इट और नॉट? आर यू इन्वेस्टिंग इन योर सेल्फ और नॉट? आर यू ओवरकमिंग योर लेजीनेस और नॉट? इट्स अ प्योर लेजीनेस। डोंट कम एंड टेल मी के सर रोजगार नहीं है या जॉब नहीं है या आई एम अनएम्प्लॉयड सिंस 6 months। नो, आई वुड से के नो, यू आर नॉट ट्राइंग हार्ड बिकॉज देर आर अपॉर्चुनिटीज इन द मार्केट। मुझे पता है क्यों, मुझे पता है क्योंकि मेरे पास ऑलमोस्ट हर डेली बेसिस या वीकली बेसिस पे मेरे पास HR मैनेजर्स की कॉल आती है कि हमें पावर बी आई का यूजर चाहिए, वो चाहिए, रिपोर्टिंग का एनालिस्ट चाहिए। मैं उसको कहता हूँ कि मेरे पास मेरी जो प्रोफाइल्स है मैं आपको भेज देता हूँ। बहुत कम होते हैं जो कि अप्लाई कर पाते हैं, क्यों? क्योंकि उनके पास वो स्किल ही नहीं होता। अभी जो हमारे अलुमनाई मेंबर्स में से हैं वो खुद इस चीज की जो है वो करेंगे, उस चीज को कंफर्म करेंगे। मैंने अभी 2-3 दिन पहले BI की एक डाली थी, वो जॉब पोस्ट डाली थी, आप खुद बताएं। व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू हैरिस कि अभी भी वक्त गया नहीं है, राइट नाउ ऑल्सो इज द राइट टाइम, बट टूडे इज द ओनली अपॉर्चुनिटी। टूडे दिस आवर इज द ओनली अपॉर्चुनिटी दैट यू लेवरेज। आपके पास एक ट्रेनिंग अपॉर्चुनिटी है, आप अपने स्किल्स को ग्रो करें और आप अपनी फिर फर्दर जॉब अपॉर्चुनिटी, क्यों नहीं मिलेंगे आपको जॉब्स? और वाई जॉब्स? यू कैन गो फॉर फ्रीलांसिंग थ्रू पावर बीआई, यू कैन गो फॉर वर्क फ्रॉम होम, ऑनलाइन वर्किंग, यू कैन गो फॉर पार्ट टाइम वर्क, पार्ट टाइम जॉब एक कर सकते हैं आपके, आपको एक पावर बीआई का एक डिफरेंट एक टास्क मिली है, कंसल्टेंसी का काम है, कंसल्टेंसी के बहुत सारे काम आ रहे हैं पावर बीआई के। बिकॉज मैंने आपको वही बात बताई पहले कि पहले पाकिस्तान में ERP और सॉफ्टवेयर थे ही नहीं, मैनुअल काम चल रहा था। अभी भी खैर किसी न किसी हद तक शायद मैनुअल काम चल रहा है, लेकिन अब उसका तादाद कम हो गया है। अब ज्यादा कंपनीज के जो सेठ हैं, जो कंपनीज के ओनर्स हैं या जो बिजनेसेस हैं, वो ज्यादा ये प्रिफर करते हैं कि उनके पास ERP और सॉफ्टवेयर हो ताकि वो फिर उसके ऊपर अप्लाई अपनी डेटा को एनालाइज कर सकें। तो वो ERPs लग गए पिछले 10-15 सालों में, ERP इंप्लीमेंटेशन हो गई या अभी हो रही है, तो अब उन्होंने कहा कि इस डेटा का क्या करें हम, तो इसलिए दे नीड अ BI एनालिस्ट, दे नीड अ डेटा एनालिस्ट। यहाँ पे मुइज एक सवाल पूछते हैं, कैन आई स्विच टू डेटा एनालिटिक्स फ्रॉम माय मास्टर्स डिग्री आफ्टर डूइंग बैचलर्स इन मैकेट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग? यस, व्हाई नॉट, यू कैन डेफिनेटली स्विच योर करियर टुवर्ड्स डेटा एनालिस्ट, एंड दिस इज द फ्यूचर। डेटा इज द न्यू गोल्ड, जैसे कहते थे ना ऑयल इज गोल्ड, तो अब डेटा इज न्यू गोल्ड। अगली जो वॉर्स होंगी वो डेटा के बेसिस पर हो रही होंगी, राइट? तो मकसद क्या है कहने का कि और सबसे अहम बात जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यहाँ पे बोल रहा है, डेटा एनालिस्ट में आपको पावर भी आई चाहिए, AI एंड मशीन लर्निंग में आपको पावर भी आई चाहिए। अच्छा, बिग डेटा स्पेशलिस्ट, तो बिग डेटा तो होती सारी पावर बीआई पे काम हो रहा होता है, तो इसमें पावर बीआई चाहिए। डिजिटल मार्केटिंग में आपको पावर बीआई चाहिए, प्रोसेस ऑटोमेशन स्पेशलिस्ट में शायद पावर बीआई नहीं चाहिए होगा, लेकिन बिजनेस डेवलपमेंट प्रोफेशनल्स, क्योंकि आपको अगेन आपको एनालाइज करना होता है कि कहाँ पे सेल्स की अपॉर्चुनिटीज हैं, कहाँ पे आपको अपनी, उसमें पावर बीआई है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन सिक्योरिटी एनालिस्ट शायद नहीं होगा, सॉफ्टवेयर एंड एप्लीकेशन डेवलपर, इंटरनेट, मतलब ये जो टॉप 10 है इसमें भी बहुत सारे डिफरेंट प्रोफेशन, उसमें कहीं ना कहीं पावर बीआई इंटीग्रेट हो ही जाता है किसी ना किसी शेप और फॉर्म में, क्योंकि उसका बेसिकली काम ये है कि वो डेटा विजुलाइज करता है, तो वो तो किसी भी आप फील्ड में चले जाएं, किसी भी उस डोमेन में आप चले जाएं। सो आई होप नाउ इट इज मोर क्लियर फॉर यू कि हमारा जो करियर है वो बिल्कुल
रिसेशन प्रूफ है. व्हाट क्या है हमारा करियर? रिसेशन प्रूफ है. रिसेशन आए रिसेशन जाए, जो करना है रिसेशन को. जैसे भी कह रहे हैं कनाडा हैज ऑफिशियली अनाउंस्ड दैट इट्स इन रिसेशन. ऑफिशियली रिसेशन की अनाउंसमेंट हो चुकी है कनाडा में, अलार्म बेल्स आ रहे हैं. अमेरिका इज इन रिसेशन. लेकिन रिसेशन आए रिसेशन जाए, डेटा एनालिस्ट डेटा एनालिस्ट वही तो है जो रिसेशन में सबसे ज्यादा चाहिए होता है कि भाई करूं क्या, कैसे कॉस्ट सेव करूं, कहां कहां पे जो ऑटोमेशन लेकर आऊं. आपका तो उल्टा सैलरी बढ़ जाती है, वाक्यों की कम होती है, डेटा एनालिस्ट की बढ़ जाती है क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट तो है ही है. हाँ ठीक है, जहां पे उस कंपनी को 5 चाहिए थे वहां पे वो 5 को शायद रिसेशन की वजह से बहुत मजबूर होके शायद वो 4 कर दे नंबर ऑफ पीपल, या 3 थोड़े से शायद तादाद कम कर दे, मे बी वो भी मुझे मुश्किल से लगता है, लेकिन शायद. लेकिन डेटा एनालिस्ट तो रखेगी रखेगी क्योंकि उससे ही तो उसको आगे बिजनेस का डिसीजन लेना है. बिल्कुल इन सिंपल फॉर्म, स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्म, ठीक ना. तो यू शुड फील योर सेल्फ मोटिवेटेड कि दिस इज द राइट चॉइस दैट यू हैव मेड and it will be very beneficial for you in future if you choose to take the time decision on timely basis. ye nahi hai ki aap aaj demo liya ya aapne wo kiya aur uske baad theek hai yaar baad mein dekh lenge, wo will never help you a lot. ab hum discuss karte hain about facilitators profile. theek hai, yahan pe main aapko apna introduction de dunga. maine aap sabke introductions liye the. mera naam farhan shahid qazi hai. i am an acca member and I hold BSc Applied Accounting degree from Oxford Brookes University, and I've lived in UK for about 4 to 5 years, and I have lived in Dubai for about 4 to 5 years, and I've also achieved the trainer certification from Association of Talent Development ATD USA. So which means ke it gives me an international credential of on how to train people, kyunki training ke liye bhi ek alag se ek art chahiye aapko. उसके लिए भी एक आपको कम्युनिकेशन के स्टाइल्स चाहिए, कम्युनिकेशन का एक मेथड चाहिए प्रॉपर, राइट. और उसकी एक मेथडोलॉजी होती है जो अप्लाई होती है. मोस्ट इंपॉर्टेंटली आई हैव वर्कड इन फॉर्च्यून 500 व्हिच इज वेयर आई स्टार्टेड नोइंग कि भाई डेटा इज द फ्यूचर. आई वाज वर्किंग इन IBM इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स एज अ बिजनेस एनालिस्ट. और जब मैंने वहां पे एज अ बिजनेस एनालिस्ट काम किया तो मैंने कहा यार डेटा इज द फ्यूचर, डेटा एनालिटिक्स इज समथिंग दैट विल बी मोस्ट डिमांड फ्यूचर. तो मैंने कहा कि या मैं डेटा एनालिस्ट बन जाऊं, ठीक है, मेरे पास दो चॉइस थी, या मैं डेटा एनालिस्ट बन जाऊं या फिर मैं डेटा एनालिस्ट के लिए वर्कफोर्स को तैयार करूं और मैं खुद ही उस चेंज को लेकर चलूं, लीड करूं. ये दो चॉइसेस थी. तो मैंने उसमें चॉइस ली कि मैं खुद लीड करूंगा इसको और मैं खुद इसको जो है वो एज अ डेटा एनालिटिक्स के ऊपर मोटिवेट करूंगा यूथ को कि भाई दिस इज द प्रोफेशन यू शुड गो फॉर इन फ्यूचर. चाहे आप मिडिल ईस्ट में जाएं, यूके, यूरोप, यूएसए, पाकिस्तान, कहीं भी जाएं, आपको डेटा एनालिस्ट इज समथिंग दैट विल हेल्प यू अलॉट. तो इंस्टेड मैं डेटा एनालिस्ट बना, वो तो मेरा फ्यूचर पहले था ही था, लेकिन अब मैं डेटा एनालिस्ट को प्रोड्यूस कर रहा हूँ फ्रॉम द UXL प्लेटफॉर्म ताकि वो भी मार्केट में जाएं और लेटेस्ट मॉडर्न स्किल सीख के जाए ताकि इंडस्ट्री जब उनका इंटरव्यू ले तो इंटरव्यू लेते हुए वो कॉन्फिडेंट हों कि हाँ सर ये तो पावर बी आई की एप्लीकेशन मुझे आती है. अभी मुझे इतनी खुशी हुई, only few minutes ago before this demo there were 2 participants who came in to meet me and they especially came to meet me and thank me. why? unhone mujhe bataya ke sir main power bi I took it from you and I got promotion because of this training. one was a finance executive, he got senior finance officer at a reputable organization. another was assistant manager, now he is at a manager level in a very reputable organization. I won't take the name of it right now, but 2 participants abhi mere sath aadha ghanta pehle milke gaye hain usse. kya ki bhai khushi hoti hai. khushi kya hui ki you know something positive has happened. ab dekhen inhone agar invest ki apni training mein seekha apply kiya to unko uska reward mil gaya. to kabhi bhi kisi ki mehnat ka jo reward hai wo mil hi jata hai. thoda der se milega theek hai, किसी को जल्दी मिलेगा किसी को देर से मिलेगा, लेकिन रिवॉर्ड जरूर मिलेगा आपको मेहनत का. तो दिस इज द राइट टाइम यू शुड चूज पावर बी आई ट्रेनिंग एंड एक्सेलरेट योर स्किल्स सो दैट यू कैन आल्सो गेट टाइमली प्रमोशंस एंड गेट टाइमली जो है वो अपग्रेडेशन इनटू योर जॉब्स. तो हमारे पास यहाँ पे जो है वो फिजिकल ऑडियंस बैठी है. ये मेरे पास काफी पॉपुलर सवाल है जो कि मेरे पास काफी ज्यादा आ रहा होता है कि सर आप
बड़े वेल एस्टेब्लिश थे दुबई में और बाहर और आईबीएम में जॉब कर रहे थे, तो आपको क्या हुआ कि आप पाकिस्तान में वापस आ गए? ये तो रिवर्स गियर हो गया एक लिहाज से, क्या ख्याल है? ऐसे ही तो ये मेरे हिसाब से रिवर्स गियर नहीं है, मेरे हिसाब से ये फॉरवर्ड गियर है। क्यों फॉरवर्ड गियर है? क्योंकि मेरे अंदर पैशन है कि टू शेयर द नॉलेज। मैं अब अपने लिए नहीं कर रहा, मैं अब सारे यूथ के लिए कर रहा हूँ। तो वो जो खुशी आती है मुझे व्हेन आई स्लीप इन द नाइट एंड व्हेन आई वेक अप इन द मॉर्निंग, आई फील वेरी एनर्जेटिक, आई फील वेरी प्राउड कि यू नो टुडे न्यू पीपल हैव कम इन एंड न्यू पीपल आर टेकिंग दिस लर्निंग्स एंड देन अप्लाइंग इनटू देयर जॉब्स। तो वो जो खुशी है वो शायद मुझे दुबई में रहते हुए नहीं होती। तो दिस इज कॉल इट एन इंस्पिरेशन। हर किसी का अपना एक पैशन होता है, हर किसी की अपना एक। तो मेरा जो पैशन था वो ये अपने लिए सिर्फ सेल्फ के लिए नहीं था, आई वॉन्टेड टू वर्क फॉर अदर पीपल एज वेल। कि जिस लेवल पे मैं आ गया हूँ अर्ली स्टेज में, मैं अब सबको बेनिफिट देना शुरू कर दूं, और वो मुझे पैशन है, मुझे मजा आता है उसमें, आई लाइक इट। नाउ वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द फैसिलिटेटर प्रोफाइल ऑफ ताहिर अली साहब, हु इज द लीड इफेक्टिव ट्रेनर ऑफ दिस पावर बीआई ट्रेनिंग। और ताहिर अली साहब इज माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ही हैज ओवर 16 ईयर्स ऑफ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। बिकॉज आई नो कि जब आप मार्केट में जाएंगे, जॉब में जाएंगे, आप चाहे फ्रीलांसिंग करें, चाहे आप जो है वो जॉब में जाएं, चाहे आप एज ए एंटरप्रेन्योर काम करें, आपको प्रैक्टिकल वर्ल्ड का सामना करना पड़ेगा, प्रैक्टिकल इंडस्ट्री। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपके जो ट्रेनर हैं वो भी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस रखते हो और वो प्रैक्टिकल आपको गाइड कर सकें, आपके मसले को समझ सकें और उस मसले का आपको हल दें, राइट? तो दैट इज वेयर यू नो ताहिर अली साहब एक्सेल्स इन। He provides his personal experiences जो उनके रहे हैं काम करते हुए, personal and professional, वो सारे आपको शेयर करते हैं। एंड देन ही ऑब्वियसली मेक्स श्योर के चाहे आपको जो है ना, आपको जो इशू आ रहा है आपको काम करते हुए, उसका अगर कोई सोल्यूशन चाहिए तो वो आपको उसकी सोल्यूशन भी प्रोवाइड करते हैं, पावर भी हमें प्रैक्टिकल हेल्प करके देना, राइट? तो दैट इज वॉट रियली द थिंग इज। एंड ऑब्वियसली ही इज मास्टर्स एज वेल, जो है वो, तो ही हैज गॉट लॉट ऑफ क्रेडेंशियल्स एंड एक्सपीरियंस। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ही अंडरस्टैंड्स द साइकी ऑफ द पार्टिसिपेंट, कि वो साइकोलॉजिकली क्या मांगना चाह रहा है। जब तक ट्रेनर उस चीज को नहीं समझ पाता कि स्टूडेंट क्या चाह रहा है या पार्टिसिपेंट क्या चाह रहा है, तब तक वो ट्रेनर ऑब्वियसली ही विल नॉट बी एबल टू कनेक्ट। तो ये एक समथिंग गुड है, इट्स गुड दैट ही कनेक्ट्स विद द स्टूडेंट एट हिज लेवल एंड देन ट्राइज टू अपग्रेड हिम एज वेल। कि पहले आपके लेवल पे आएंगे, आपको गाइड करेंगे, फिर आपको एलिवेट करेंगे आहिस्ता आहिस्ता, ताकि आप भी नेक्स्ट लेवल पे आए और नई नई चीजें सीख सकें, राइट? सो दिस इज व्हाट रियली होल थिंग इज ऑल अबाउट। नाउ वी आर बी डिस्कसिंग अबाउट द यूएक्सएल ट्रेनिंग प्लेटफॉर्म, देन ऑब्वियसली वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट द डिफरेंट चैप्टर आउटलाइंस एज वेल, कि इस ट्रेनिंग में क्या क्या कवर होगा। अच्छा, UXL is a fintech training firm and consultancy. Fintech का क्या मतलब है? What do we mean by fintech? जी comment box में लिख के दीजिएगा please. Fintech का क्या मतलब है? What do we mean by fintech? You knew about it? कि fintech का क्या मतलब है पहले? नहीं. So financial technology, traditional finance, उसको merge किया technology के साथ. पहले हमारी bookkeeping ledgers और वो registers पे होते थे, अब वो सारी हमने software पे लेकर आ गए. तो वो bookkeeping हमारी जो है वो, क्योंकि आईटी बेस्ड हो गई, तो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, हमने फाइनेंस को टेक्नोलॉजी से मर्ज कर लिया। ईआरपी, अब मिसाल के तौर पे सबसे अच्छा एग्जांपल इजी पैसा है, इजी पैसा, जैस कैश, ये सारे पहले मोबाइल बैंकिंग आपकी सारी किस्त, अब सारी मोबाइल बैंकिंग आपकी, ये फिनटेक ट्रेनिंग प्लेटफॉर्म, फिनटेक के एग्जाम्पल्स हैं जिन्होंने फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, फाइनेंस में न्यू टेक्नोलॉजीज लेकर आए, पेमेंट सॉल्यूशंस, ऑनलाइन पेमेंट्स कर दी आपकी, ये सारी फाइनेंस की डिफरेंट एग्जाम्पल्स हैं आपकी, ठीक है? तो ईआरपी सॉफ्टवेयर जिसमें फाइनेंस फर्दर टेक्नोलॉजी से मर्ज हुआ, ये सारे एग्जांपल्स हैं, दिस फॉर द अंडरस्टैंडिंग। तो इसमें जो हम एक्सपर्टीज रखते हैं और ट्रेनिंग्स एंड कंसल्टेंसी प्रोवाइड करते हैं, वी आर द ओनली वंस इन पाकिस्तान हु प्रोवाइड इंडोर्स्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑफ पावर बीआई फ्रॉम आईएफए यूके, व्हिच मींस इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ अकाउंटेंट्स, आईएफएक की बॉडी है आईएफए यूके, उसकी जो है हम आपको ट्रेनिंग की जो है वो सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करते हैं। तो व्हिच मींस यू बिकम अ यूके सर्टिफाइड Power BI analyst. Once you complete this training, we are registered with the government, SIN Technical Education Vocational Training Authority, and we are also affiliated with Trade Testing Board SIN, Government of SIN, and we are also affiliated training partner with Skill Development Council Karachi, जो कि Ministry of Federal Education and Professional Training Program का एक जो है वो project है.
अच्छा, इसके साथ साथ वी आर ऑल्सो द मेंबर्स ऑफ एफपीसीसीआई एंड केसीसीआई, फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज, एंड वी आर ऑल्सो द मेंबर्स ऑफ कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के जो अब इसके मेंबर क्यों हैं, क्योंकि यहाँ पे सारी इंडस्ट्रीज गैदर होती हैं, तो हमें यहाँ से इंडस्ट्री का पता चलता है कि इंडस्ट्री में क्या क्या न्यू जॉब्स आ रही हैं, क्या क्या इंडस्ट्री में मार्केट में स्किल्स की रिक्वायरमेंट है, तो वो सारी स्किल्स की रिक्वायरमेंट को गैदर करके फिर हम डिफरेंट ट्रेनिंग प्रोग्राम्स यहाँ पे बनाते हैं आपके लिए। अच्छा, ये हमारी जो है वो इसके साथ साथ डिफरेंट ट्रेनिंग पार्टनरशिप्स हैं विद गवर्नमेंट एज वेल, नेफटेक नेशनल वोकेशनल टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, ये आपने शायद सुना होगा कामयाब जवान प्रोग्राम, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करता है, तो हम उसकी भी पार्टनर हैं और यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग्स भी प्रोवाइड की जाती हैं फ्रॉम द असिस्टेंस ऑफ द गवर्नमेंट। Obviously, the program is sponsored by the government and we provided free of cost training to the students. ये हमारे IT labs हैं, तो हमने इस trainings को काफी hands-on रखा हुआ है। ये यहाँ पे आप देख रहे हैं, right side पे ये कौन नजर आ रहे हैं आपको, जरा right side पे जरा नाम तो बता दें। तारिक साहब, okay good, excellent। ये हमारी online audience, ये आपको नजर आ रहे हैं यहाँ पे, okay good। अरसलान हफीज साहब, thank you so much for confirming. So that's Tahir Ali saab. Obviously हमारे काफी ज्यादा hands-on practical sessions रखे जाते हैं IT labs में, laptops हैं, projectors हैं हमारे पास, air conditioned rooms हैं, ताकि जो है वो आपको बेहतर से बेहतर practical training provide की जाए और आपको practical power BI पे practice कराई जाए, ठीक है ना। तो ये हमारा venue center है जिसकी मैंने छोटी सी आपको एक वो दिखा दी, ये कुछ selfie moments हैं हमारी जो हम यहाँ पे different participants से ले रहे होते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ हम जो है वो ये हमारा ऑनलाइन प्रेजेंस है, ये इससे पहले जो हमारे सेशंस हो चुके हैं उसकी एक वो है फोटोज है, तो मतलब हाइब्रिड ट्रेनिंग होती है, फिजिकल ऑन कैंपस भी वेन्यू पर और उसके अलावा ऑनलाइन जूम के थ्रू, जैसे अभी डेमो भी हो रहा है, हमारे पास फिजिकल ऑन कैंपस भी है और ऑनलाइन भी ऑडियंस है, ठीक है ना। अच्छा, अब जो है वो पावर बी आई कोर्स आउटलाइन को डिस्कस कर लेते हैं। इसमें जो है हमारे टोटल जो है वो अब हमने इसको थोड़ा सा फर्दर अपग्रेड कर दिया, ये थोड़ा सा मैंने कहा आपको डिफाइन कर दूं आपको कि पहले हमारे पास यहाँ पे 2 months की ट्रेनिंग होती थी पावर बी आई की, जिसमें हम ये 4 modules डिस्कस करते थे, यूजिंग पिवट टेबल्स इन एम एस एक्सेल, अप्लाइंग पावर पिवट एंड पावर क्वेरी, इंट्रोडक्शन टू पावर बी आई डेस्कटॉप, फिर पावर बी आई डेस्कटॉप एंड क्लाउड एप्लीकेशन पे डिफरेंट प्रैक्टिस होती थी, जिसमें डेक्स कमांड और डिफरेंट क्वेरी एडिटर और वो सब चीजें कवर होती थी। लेकिन अब हम नई आउटलाइन लेकर आ गए, ठीक है, नई आउटलाइन में 1 महीना हमने ऐड कर दिया फर्दर, अब टोटल ये ट्रेनिंग हो गई है 3 months, ठीक है। और ये 3 months में हम लर्निंग आउटकम डिस्कस कर लेते हैं कि क्या है। व्हाट वी हैव एडेड हियर इज कि वी हैव स्टार्टेड एडिंग हियर द इंटीग्रेशन ऑफ पाइथन विद पावर बीआई, क्योंकि ये भी अब देखें और डिफरेंट और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फीचर्स इन, और सबसे इंपॉर्टेंट we will be also covering the user controlled elements. ये अब सारी एडवांस चीजें जो कि ऑब्वियसली अब आपको जब हम आगे चैप्टर की ओरिएंटेशन देंगे तो उसमें आपको फर्दर क्लियर हो जाएगी। तो विद दैट नाउ आई वुड लाइक टू वार्मली वेलकम हियर ताहिर अली साहब हु विल बी गोइंग थ्रू द होल ट्रेनिंग आउटलाइन। अब आपको पूरी ट्रेनिंग आउटलाइन का एक ओवरव्यू दिया जाएगा और आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो फिर हम एट द एंड ऑफ द डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ द चैप्टर प्रीव्यूज फिर हम आपसे क्वेश्चन भी लेंगे। With that, I hand over to Tahir Ali Saab for this. अच्छा जी, chapter previews हम cover कर लेते हैं। इसके अंदर हमारे पास जो है वो total जैसे उन्होंने बताया कि जी 3 महीने का हमारा जो है वो session है, तो उसमें हम start जो करते हैं, जो इसका prerequisite है हमारे course का वो क्या है कि आप Excel से तो familiarity हो, बट जरूरी नहीं है कि आप बहुत एडवांस लेवल यूजर हो। अच्छी बात है अगर आप हैं एडवांस लेवल यूजर, लेकिन जो एक प्री रिक्विजिट है और वो हम मॉड्यूल 1 के अंदर कवर करते हैं, दैट इज पावर पिवट टेबल्स, ठीक है ना। क्योंकि पिवट टेबल आपको अगर आता है तो चूंकि ये 2 हिस्सों के अंदर हम कवर करते हैं, एक जो BI टूल्स का सेट है वो अवेलेबल है विद माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो कहलाते हैं आपके BI फॉर एक्सेल, ठीक है ना। तो उसके अंदर जो है वो 3 टूल्स का सेट है, विच इज पावर पिवट, पावर क्वेरी एंड पावर व्यू, ठीक है। और उनमें से भी 2 ज्यादा इस्तेमाल में, पावर व्यू जो है वो सिक्योरिटी रीजन से माइक्रोसॉफ्ट ने बाय डिफॉल्ट जो है वो ब्लॉक किया हुआ। तो चूंकि वो उसका जो आउटकम है वो एक्सेल के ऊपर ही आता है, और किस शक्ल में आता है, पिवट टेबल की शक्ल में आता है, तो इसलिए हम पहले मॉड्यूल के अंदर, चाहे आता हो या किसी को नहीं भी आता हो, तो हम पहले मॉड्यूल के अंदर जो हमारा जो पहला सेशन होता है उसमें हम डिटेल के अंदर पिवट टेबल्स कवर करते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि आने वाले जितने भी जो उससे आगे जब हम पावर पिवट पे काम करते हैं तो ठीक है, बैकेंड के ऊपर जो है वो
उसके अंदर अलग लैंग्वेज इस्तेमाल होती है, उसकी लैंग्वेज जो है जो डेटा एनालिसिस एक्सप्रेशन इंडेक्स कहलाता है वो यूज होती है, लेकिन वो बैकएंड के ऊपर होती है, ठीक है ना, पावर पिवट के अंदर होती है। बट जो उसका आउटकम आता है वो पिवट की शक्ल में आता है, जो आप रिपोर्ट अपनी डिजाइन करते हैं, जो डैशबोर्ड अपना बनाएंगे वो पिवट यूज करते हुए बनाएंगे, ठीक है ना। तो इसलिए हम पहले मॉड्यूल के अंदर जो है वो पिवट टेबल डिटेल के अंदर कवर करते हैं एंड देन वी मूव ऑन टू आवर नेक्स्ट मॉड्यूल। ये नॉर्मल पिवट टेबल है, जो डैशबोर्ड है, जो हमने सिंपल पिवट टेबल जो कि हर वर्जन के अंदर आपको अवेलेबल होता है वो यूज करते हुए हमने बनाया हुआ, जो इंटरैक्टिव है। और फिर उसके बाद हम जो नेक्स्ट सेशन होता है हमारा, उसके फौरन बाद उससे हम आ जाते हैं, मूव कर जाते हैं अपने बी आई टूल्स फॉर एक्सेल के ऊपर। और उनमें से पहला जो टूल हम कवर करते हैं वो है आपका पावर पिवट, ठीक है। तो ये दोनों टूल्स हैं वो एक्सेल के अंदर ही बिल्ट इन होते हैं। अब ये डिफरेंट वर्जन के हिसाब से वो चेंज है, लेकिन 2016 एंड अबव प्रोफेशनल प्लस ये हमें रिक्वायर्ड होगा कोर्स के दौरान। जो लोग फिजिकल अटेंड करेंगे वो तो हमारे लैब में इंस्टॉल्ड है, जो लोग ऑनलाइन अटेंड करेंगे तो उनके पास कम से कम ऑफिस एक्सेल 2013 पे भी चलता है, लेकिन प्रेफरेबल ये है कि 2016 प्रो प्लस स्टैंडर्ड वर्जन नहीं है। अगर कुछ लोग ऑफिस में कर रहे हैं काम तो अक्सर जगहों पे स्टैंडर्ड वर्जन होता है, स्टैंडर्ड वर्जन जो है वो डी आई टूल सपोर्ट नहीं करता। तो प्रोफेशनल प्लस जो वर्जन है 2016 एंड अबव, 16 के बाद 19 है, 19 के बाद 21 आ गया है, और या फिर ऑफिस 365, ठीक है ना। तो ये आपके पास अगर है तो आप फिर बी आई टूल यूज कर सकते हैं, इसके अंदर बिल्ट इन आता है। 16 के अंदर जो होता है पावर पिवट पावर क्वेरी बिल्ट इन आते हैं और आगे भी बिल्ट इन है। 13 के अंदर से पावर पिवट बिल्ट इन आता है, पावर क्वेरी आपको इंस्टॉल करना पड़ता है अलग से, ठीक है। तो अगर 16 है तो अच्छी बात है कि दोनों चीजें साथ इंस्टॉल आएंगी और आप काम कर सकते हैं। तो उसमें हम स्टार्ट करते हैं जो कोर कॉन्सेप्ट्स हैं बिजनेस इंटेलिजेंस के या बी आई के, जिसमें सबसे पहले आ जाता है कि हम डेटा मॉडल्स कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है ना। वो हम डिटेल के अंदर कवर करते हैं कि कौन से कौन सी स्कीमाज हैं जो प्रेफरेबल है मॉडल बनाते हुए, कौन सी अरेंजमेंट्स हैं वो हम कवर करते हैं, कौन कौन सी स्कीमाज होती हैं, आपका जो मॉडल है होता क्या है, किस तरीके से हम डिफरेंट सोर्सेस को से डेटा को अपने मॉडल में ला के उनको इंटीग्रेट कर सकते हैं और फिर एनालाइज कर सकते हैं उसको। तो ये सारी चीज़ें इस मॉड्यूल के अंदर हम जो है वो कवर करते हैं। एंड ऑफकोर्स जो इसकी लैंग्वेज है पावर पिवट की, विच इज कॉल्ड डैक्स, डेटा एनालिसिस एक्सप्रेशन, वो यहाँ से स्टार्ट हो जाती है सेशन से। हमारी बेसिक फॉर्मूलाज हम बनाना शुरू करते हैं। डैक्स कुछ ऐसा कहने को लैंग्वेज है लेकिन वो एक्सेल जैसे फॉर्मूला ही है, ठीक है ना। कुछ बहुत ऐसे लैंग्वेज सुन के ख्याल आता है कि जैसे हम और दूसरी लैंग्वेजेस प्रोग्रामिंग की देखते हैं, VBA है या और सी लैंग्वेज है या और दूसरी है, ऐसी को हार्ड कोर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। एक्सेल आपके फेमिलियर फॉर्मूलाज ही हैं जो आप एक्सेल में भी लगाते आ रहे हैं। तरीका वही है बस, ठीक है, उसमें बहुत सारी एडवांसमेंट है, बहुत तरह के एनालिसिस आप कर सकते हैं उसके अंदर। तो वो तो एडवांस हम इसी कोर्स के अंदर, हम जब एडवांस के ऊपर आएंगे तो उसमें हम वो एडवांस फॉर्मूलाज करते हैं, पर इनिशियली हम वो फॉर्मूलाज करते हैं जो हर एक के लिए अंडरस्टैंडेबल है और बड़े आराम से आप लगा भी सकते हैं और एनालाइज कर सकते हैं अपने डेटा को। ये एक और डैशबोर्ड है जो हमने पावर पिवट के अंदर बनाया हुआ एक्सेल के अंदर ही है, बट बैकएंड के ऊपर कैलकुलेशन जो हुई वो पावर पिवट यूज करते हुए यानी डेक्स यूज करते हुए हुई है और वो इंटरेक्टिवली यहाँ पर आपको अपीयर है, ठीक है। तो ये तकरीबन हमारा जो है वो दो सेशन तक ये चलता है हमारा। दो सेशन से बाद जब मैं सेशन की बात कर रहा हूँ तो मतलब एक क्लास, तो 3 आवर्स की एक सेशन होता है, ठीक है ना। तो उसके बाद फिर हम मूव कर जाते हैं जो हमारा फोर्थ सेशन होता है, यानी हमारा फर्स्ट मंथ चल रहा होगा, उसके अंदर जो हमारा फोर्थ सेशन होता है वो होता है पावर क्वेरी यानी डेटा ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर, ठीक है ना। अब तक जो हम कर रहे होते हैं वो क्या कर रहे होते हैं, इस अजम्पशन के ऊपर एनालिसिस कर रहे होते हैं कि हमारा डेटा उस फॉर्मेट के अंदर है जो कि रिक्वायर्ड फॉर्मेट है पिवट टेबल बनाने के लिए, या नॉर्मलाइज डेटा, एक टर्म यूज करते हैं हम नॉर्मलाइज डेटा, वो उसके ऊपर हम ये बना रहे होते हैं। लेकिन पावर जो क्वेरी है और ये प्रोसेस जो कहलाता है, ये कहलाता है ETL, एक्सट्रैक्ट ट्रांसफॉर्म एंड लोड, ठीक है। तो ये ETL प्रोसेस जो है ये कैसे किया जाता है यूजिंग पावर क्वेरी, जो इसका अगेन पार्ट है BI टूल्स का। उसके अंदर हम डेटा को एक्सट्रैक्ट करते हैं और एक्सट्रैक्ट जो है वो हम डिफरेंट सोर्सेज से कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि हमारा डेटा एक्सेल के ऊपर ही हो, हमारा डेटा एक्सेल पे भी हो सकता है, हमारा डेटा जो है वो किसी डेटाबेस के अंदर भी हो सकता है, SQL सर्वर के अंदर भी हो सकता है, ओरेकल में भी हो सकता है, वो आपका CSV फाइल के अंदर हो सकता है, क्लाउड पे हो सकता है, आपका वेब के ऊपर हो सकता है, मुख्तलिफ जो है लोकेशंस पे हमारा डेटा हो सकता है। और साइमल्टेनियसली हम वो डेटा डिफरेंट सोर्सेज से अपने मॉडल के अंदर ला के या इसके अंदर ला के पावर क्वेरी के अंदर और उसको ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। और ट्रांसफॉर्मेशन की भी बहुत सारी टाइप्स हैं, एक तो है कि डेटा ही उस फॉर्मेट के अंदर नहीं है जिसको हम एनालाइज कर सकें, तो उसको हम किस तरह से करेक्ट करते हैं, उसको ट्रांसफॉर्म करते हैं।
या डेटा आपका उस तरह अरेंज नहीं है, स्कैटर्ड है, बहुत सारी जो है ना वो मेल प्रैक्टिसेस होती हैं डेटा को रखने के लिए, डेटा को मैनेज करने के लिए, तो उनको कैसे हम करेक्ट कर सकते हैं वो भी हम पावर क्वेरी के अंदर देखेंगे। ठीक है ना, कि जैसे अक्सर ये अक्सर नॉर्मली ये ऑर्गेनाइजेशन प्रैक्टिस होती है कि जी मंथ वाइज अगर आपका डेटा आ रहा है तो हर महीने की आपने अलग फाइल बना दी एक्सेल की, या एक ही फाइल है उसके अंदर 12 शीटें डाल दी आपने हर महीने की, जबकि आप पिवट टेबल बनाते वक्त एक ही शीट पे 12 की 12 को कंबाइन कर सकते हैं, सिर्फ 12 की 12 को नहीं, डिफरेंट आपके जो फाइल्स हैं उनको भी कंबाइन कर सकते हैं। तो आप डिफरेंट सोर्सेज से डेटा को जो है, या एक फोल्डर में आपके पास डिफरेंट फाइल्स पड़ी हुई उनको आप किस तरह कंबाइन करके एक सिंगल फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं और फिर उससे एनालिसिस कर सकते हैं। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम इस वाले मॉड्यूल के अंदर जो हमारा पावर क्वेरी का है उसके अंदर हम कवर करते हैं, और फिर उसके बाद हम जो है वो मूव कर जाते हैं कहाँ पे, पावर बीआई जो इसका दूसरा पार्ट है हमारा कोर्स का, यानी एक तो वो एक्सेल वाला पार्ट है, फिर एक्सेल से हम मूव कर जाते हैं कहाँ पे, जो इसका दूसरा सेट ऑफ टूल्स है, इसका जो दूसरा सेट ऑफ टूल्स है जो के इसमें कौन कौन सी एप्लीकेशन आती है आपकी, पावर बीआई डेस्कटॉप और पावर बीआई सर्विस और मोबाइल ऐप, ये तीन आपको जो है वो अवेलेबल है। यानी पावर बीआई डेस्कटॉप जो है वो डेस्कटॉप एप्लीकेशन है और स्टैंड अलोन एप्लीकेशन। स्टैंड अलोन एप्लीकेशन क्या है, एक और सबसे बड़ी बात, माइक्रोसॉफ्ट की प्रोडक्ट है और फ्री है, ये सबसे अहम बात है कि अब तक फ्री है, कि आप डेस्कटॉप जो है पर्सनल एप्लीकेशन उनकी साइट से जाके वो फ्री डाउनलोड कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं उसको, और वो प्लस जो इसकी पावर बीआई सर्विस है जो क्लाउड बेस्ड सर्विस है जिसके थ्रू हम फिर अपना डैशबोर्ड बना के शेयर करते हैं दूसरे लोगों के साथ, तो वो उसका साइन अप भी फ्री है, लेकिन वो साइन अप जो है उसके लिए शर्त ये है कि आपके पास वर्क बेस्ड ईमेल आईडी होनी चाहिए। वर्क बेस्ड ईमेल आईडी यानी गूगल यानी जीमेल हॉटमेल याहू इनसे फ्री सर्विसेज से नहीं करता साइन अप, बल्कि आपके पास कोई वर्क बेस ऑर्गेनाइजेशन है उसका ईमेल है तो वो डोमेन बेस्ड जो ईमेल आईडीज होती हैं वो एक्सेप्ट करता है वो साइन अप के लिए। तो साइन अप भी वो आपको करने देता है, साइन अप भी फ्री में करने देता है, और पहली बार साइन अप करने पर वो आपको 60 डेज का फुली फंक्शनल ट्रायल ऑफर करता है। फुली फंक्शनल मतलब ये दो तरह के लाइसेंस हैं इसके, प्रो और प्रीमियम, तो वो प्रीमियम फीचर्स के साथ आपको 60 डेज के लिए फ्री ट्रायल ऑफर करता है, तो आप सारे फीचर्स यूज करें उसके अंदर 60 डेज के लिए। अब 60 डेज एक्सपायर हो जाते हैं, अगर आप ऑप्ट करते हैं परचेज करना तो लाइसेंस परचेज कर लें, नहीं भी करते अगर तो क्या होगा कि आपका अकाउंट रहेगा लेकिन उसमें से जो फीचर्स हैं प्रो और प्रीमियम के वो खत्म हो जाएंगे, बाकी आप अपने तौर पर टेस्टिंग कर सकते हैं और शेयर नहीं करा सकते। तो ये अब तक की बेस्ट ऑफर है, क्योंकि इसके जो काउंटर पार्ट्स हैं टैबलो है, क्विक क्लिक है, उनके लाइसेंसिंग अगर आप देखें टैबलो वाले $75 पर मंथ आपसे चार्ज करें और ये आपसे $10 और $20 पर महीना चार्ज करें, तो अभी तक तो ये जो है सबसे सस्ता ऑप्शन है इसके लिए। तो ये हम इसके अंदर कवर करते हैं, इसमें जो है अगर आप देखें ये एक डैशबोर्ड है जो पावर बीआई के अंदर बना हुआ है, डेस्कटॉप के अंदर बना हुआ है। इसका बिल्कुल सबसे बड़ा चैलेंज बस इसके अंदर यह आता है कि इसका जो यूजर इंटरफेस है वो जो है इसका जो यूजर इंटरफेस है वो चैलेंजिंग है थोड़ा उसके ऊपर आना, क्योंकि अब तक हम सब एक्सेल से तो फेमिलियर हैं, एक्सेल तो यूज करते आ रहे हैं, लेकिन इसका सबसे बड़ा यूएसपी भी यही है, यूनिक जो सेलिंग पॉइंट है ना इसका ओवर इस काउंटर पार्ट के, इसका जो ईज ऑफ यूज है या जो यूजर फ्रेंडलीनेस है इसके यूजर इंटरफेस की वही इसका यूएसपी है, कि किसी यूजर का इस पे स्विच करना आसान है बनिस्बत बकिया जो दूसरे इसके काउंटर पार्ट्स हैं टैबलो हो गया या क्लिकसेंस हो गया या दूसरे हो गए उनके मुकाबले में, इसका यूजर इंटरफेस या इस पे स्विच करना जो एक एमएस ऑफिस का यूजर है उसके लिए बहुत आसान है, और यही इनकी यूएसपी है कि यूजर फ्रेंडलीनेस है। और ये इनका क्लेम भी ये है कि जो डिजाइन किया गया है ये आईटी प्रोफेशनल्स के लिए नहीं है, ये बिजनेस यूजर के लिए बनाया गया, जैसे मैं और आप हैं, हम नॉन टेक नॉन आईटी लोग जितने भी हैं उनके लिए डिजाइन किया गया कि वो इसको यूज कर सकते हैं बड़े आराम से। ठीक है, तो ये जो है वो पावर बीआई डेस्कटॉप है, और प्लस के जो अक्सर ये सवाल उठता है कि सर वाई पावर बीआई डेस्कटॉप एंड वाई नॉट एक्सेल, तो उसका आसान से जवाब ये है कि जो पावर बीआई डेस्कटॉप कर सकता है ना वो एक्सेल नहीं कर सकता, आसान से जवाब है। यानी अगर ऐसा हो ना कि भाई ये दोनों एक ही काम है जो हम दोनों में कर सकते हैं, एक्सेल में भी कर सकते हैं पावर बीआई में कर सकते हैं, तो फिर चॉइस बनती है कि मैं ये इस्तेमाल करूं या मैं वो इस्तेमाल करूं, लेकिन इन दोनों का आपस में कोई कंपैरिजन ही नहीं है। पावर बीआई डेस्कटॉप के जो फीचर्स हैं वो एक्सेल में दूर दूर तक नहीं है मौजूद, ठीक है ना,
तो और दूसरी बात ये कि जो बिग डेटा का आपने टर्म सुनी अभी इतनी देर आपने प्रेजेंटेशन देखी, तो जो बिग डेटा की बात हो रही है ना, ये बनाया ही बिग डेटा के लिए गया। इनफैक्ट एक्सेल का जो पावर बीआई है, एक्सेल के अंदर जो बीआई टूल है वो भी बिग डेटा के हिसाब से बनाए गए, क्योंकि एक्सेल की अपनी जो लिमिट है वो कितनी रॉस की है, एक शीट जो एक्सेल की उसमें कितनी रॉस होती है, नहीं नहीं कहो पुराना चले गया, अभी कर ये 2003 में होती थी, हाँ 1,048,576 रॉस होती है एक वर्कशीट के अंदर, अब जो मॉडर्न एक्सेल है उसके अंदर, तो वो भी काफी नहीं है मॉडर्न डेटा जो अब बिग डेटा है, बिग डेटा के लिए छोटा डेटा है 1 मिलियन रॉस का ना, तो मिलियंस ऑफ रॉस के अंदर डेटा होता है। तो बीआई जो बनाया गया है वो बनाया बिग डेटा के लिए गया, तो अब हम काम ऐसा नहीं कि उसके ऊपर छोटा डेटा पे काम नहीं कर सकते, 1,00,000, 2,00,000, 5,00,000 रॉस पे काम नहीं कर सकते, कर सकते हैं, लेकिन उसका जो इफेक्ट है, जो उसका जैसे कहना चाहिए कि असल फायदा जो है वो आपको बिग डेटा पे नजर आता है, जो कि एक्सेल नहीं कर सकता, एक्सेल की लिमिट ही खत्म हो जाती है। तो इसलिए वो हम जब कोर्स आप करेंगे तो देखेंगे कि पावर बीआई के जो डैशबोर्ड है, पावर बीआई के फीचर है वो इतने ऑसम है। और मजे की बात ये कि हम जो पहले पार्ट के अंदर डैक सीखते हैं, फॉर्मूला बनाना सीखते हैं, पावर क्वेरी की जो टेक्निक सीखते हैं, वो एज इट इज कैरी फॉरवर्ड होती है आपके पावर बीआई डेस्कटॉप के अंदर। ऐसा नहीं है कि वहां जाके आपने रिसेट कर दिया लर्निंग को अपनी और अब यहाँ से नए सिरे से सीखेंगे, नहीं, वो जो हमने सीखा है पहले दूसरे तीसरे मॉड्यूल के अंदर, दूसरे मॉड्यूल के अंदर जितना भी पावर डैक सीखा है, पावर बीआई सीखा है, जितना आपने जो है वो पावर क्वेरी सीखा है, वो नॉलेज एज इट इज यहाँ डेस्कटॉप के अंदर कैरी फॉरवर्ड हो जाएगी। वैसे ही हम फॉर्मूला लिख सकते हैं इसके अंदर, वैसी पावर क्वेरी अप्लाई कर सकते हैं इसके अंदर विद एनहांस्ड फीचर्स, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर जो है वो अवेलेबल है। फिर इसका पहला हमारा चैलेंज होता है वो ये होता है कि यूजर इंटरफेस के साथ फेमिलियर होना, बट वंस आप फेमिलियर हो जाए इसके साथ तो फिर जो उसके फीचर्स हैं वो आपके लिए जो है बड़े ऑसम है। ये एक और डैशबोर्ड है जो फाइनेंस का डैशबोर्ड है जो हमने पावर बीआई के अंदर बनाया है, पावर बीआई डेस्कटॉप के अंदर इंटरैक्टिव डैशबोर्ड है, डिफरेंट ऊपर केपीआईज आपको दिख रहे हैं, नीचे विजुअल दिख रहे हैं, मैप विजुअल दिख रहा है, आप मैप के ऊपर डिस्प्ले कर सकते हैं। और सबसे मजे की बात ये ऊपर समरी आपको दिख रही है, ये समरी जो है ये ऑटो जनरेटेड है, ये मैंने लिखी नहीं है, ये ऑटो जनरेटेड समरी है, ये इसके अंदर एआई के फीचर्स हैं जो बिल्ट इन है इसके अंदर, उनमें से जो है एक फीचर है जो स्मार्ट समरी कहलाता है, कि ये बेस्ड ऑन योर विजुअल ये इंटरैक्टिव समरी जनरेट कर देता है। आप देखें कि जब वो यहाँ से फिल्टर चेंज हो रहा है तो वहाँ समरी की वैल्यूज भी चेंज हो रही है, ठीक है। तो इस तरह के एआई फीचर्स जो हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के फीचर्स हैं, वो इसके अंदर बिल्ट इन है आपके पास, ठीक है ना। नेचुरल लैंग्वेज को अभी हम आगे देखते हैं, ऐसी एक और डैशबोर्ड है, इसमें फिर डिफरेंट टाइप के विजुअल्स हैं, जब आप पावर बीआई के ऊपर आएंगे डेस्कटॉप के ऊपर, इसमें डिफरेंट विजुअल्स हैं, उनके अपने अपने वो है प्रेजेंटेशन। एक और डैशबोर्ड है हमारा सेल्स का, कैटेगरी वाइज स्लाइस हो रहा है, प्लस अभी देखेंगे आप इसमें ये जो फिल्टर है हमारा फिल्टर पेन, ड्रिल डाउन, आप एक ही विजुअल के अंदर हायरार्की पूरी जो है वो ड्रॉप करके और हायरार्की वाइज आप देख सकते हैं जी ईयर वाइज क्या था। ये देखें ये जो फिल्टर है, ये फिल्टर पेन आपने ओपन किया, यहाँ पे फिल्टर आपने सारे रख दिए, पेन को हाइड कर दिया, एक ऐप का एक्सपीरियंस होता है वो एक्सपीरियंस आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। तो ये है आपके पास, तो ये डिटेल में काफी सारी चीजें, एचआर का एक डैशबोर्ड है, ये भी पावर बीआई के अंदर ही बना हुआ है। और यहाँ देखें, अभी थोड़ी देर में देखिएगा, यहाँ पे एक और इसका बड़ा फीचर है जो कहलाता है आपका नेचुरल लैंग्वेज क्वेरी या Q&A, क्वेश्चन एंड आंसर। तो ये देखें, ये मैंने बॉक्स एड किया, अब मैं यहाँ प्लेन इंग्लिश के अंदर क्वेश्चन लिख रहा हूँ अपने डेटा से मुताल्लिक। कॉन्फिगरेशन किस तरह से है कि आप जो है वो एक तो सजेस्टेड क्वेश्चन इसके अंदर देते हैं, कि बिल्कुल ही बिगिनर है, उसको कुछ नहीं पता है कैसे लिखना है सवाल, तो आप जो है ना क्वेश्चन डिफरेंट बना के पहले से ऐड कर देते हैं उसके, कि बस क्वेश्चन पे क्लिक करो और आ जाएगा, तो आप उसको गाइड कर रहे हो। दूसरा ये कि आप सिनोनिम्स ऐड कर रहे हो, जैसे आप सेल है तो सेल को कोई रेवेन्यू लिख दे तो भी सेल उठाएगा वहां से, या और कोई इनकम लिख दे तो भी उठाएगा, तो ऐसे सिनोनिम्स, तो इसको ट्रेन कराते हैं, इसको ट्रेन कराते हैं, और जितना अच्छा आप ट्रेन करेंगे उतना अच्छा उसका इफेक्ट आएगा, रिजल्ट आएगा। तो ये इसके अंदर जो है वो अच्छा मास क्या पूछ रहे हैं कि जी PL 300 बिल्कुल दे सकते हैं सर, इतना कुछ इंशाल्लाह कवर कर लेंगे, PL 300 आप दे सकेंगे इसके अंदर। ये देखें, ये स्मार्ट समरी यहाँ पे ये बनी है पूरा डैशबोर्ड की, आप इंडिविजुअल विजुअल का भी बना सकते हैं समरी, और पूरे डैशबोर्ड की भी बना सकते हैं, और इसको भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं इस समरी को। वैसे तो ये है, बनी भी बनाई है,
लेकिन इस समरी को भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं। देखिए पिक्चर्स आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं अपने टाइटल के अंदर डिफरेंट, ये एक ही विजुअल को स्विच कर रहे हैं हम, एक ही जगह रखा हुआ है, टेबल पे क्लिक करेंगे तो टेबल आ गया यहीं पर ही, और जनाब मैप पे क्लिक किया तो वहीं उसी जगह के ऊपर आपका मैप आ गया। तो इस तरह के बहुत सारे कूल फीचर्स हैं जो हम ऐड कर सकते हैं पावर बी आई डेस्कटॉप के अंदर। ये वाला काम हम एक्सेल के अंदर नहीं कर सकते। फिर हम आएंगे अब जो हमारा थर्ड मंथ होगा उसके अंदर, फिर हम पावर एडवांस पावर क्वेरी के ऊपर आ जाएंगे। एक तो पावर क्वेरी हमने नॉर्मल देखा, पावर जैसे अपना पावर पिवट की लैंग्वेज है डैक्स, ऐसे ही पावर क्वेरी के बैकएंड के ऊपर भी एक लैंग्वेज है उसकी अपनी जो कहलाती है अपनी एम लैंग्वेज, ठीक है ना। तो एम लैंग्वेज के अंदर वैसे जब हम पावर क्वेरी पे काम करते हैं तो वो क्या करता है, जैसे आपने अगर एक्सेल के मैक्रोस देखे हो तो मैक्रोस भी हम रिकॉर्डिंग ऑन करके छोड़ देते हैं तो क्या होता है पीछे वो वीबीए जो उसकी लैंग्वेज है उसके अंदर वो रिकॉर्डिंग कर रहा होता है खुद से। ऐसे ही यहाँ पर भी जब हम नॉर्मली पावर क्वेरी के अंदर काम करते हैं तो वो जो भी स्टेप्स हम परफॉर्म करते हैं वो एम लैंग्वेज के अंदर स्टोर करता जाता है। बट ये तो है क्या कि जो एक बेसिक यूजर है उसके लिए जिसको लैंग्वेज की नो हाउ नहीं है, बट इसके अंदर हम देखेंगे लैंग्वेज की बेसिक्स, जो एम लैंग्वेज की बेसिक कि किस तरह से हम क्वेरी खुद लिख सकते हैं, किस तरह से हम ट्रांसफॉर्मेशन प्रोसेस को खुद कस्टमाइज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो वो कोड, चलो एक कोड उसने लिख दिया आपके लिए, एक प्रोसेस आपने किया, उसको आप फर्दर कस्टमाइज कैसे कर सकते हैं वो देखेंगे हम उसके अंदर। कि एम लैंग्वेज का जो बेसिक वो है कॉन्सेप्ट वो देखेंगे, पैरामीटर्स क्या होते हैं आपके ये डिफरेंट ये सिंटैक्स जो लिखा आ रहा है एडिटर कहलाते हैं आपके एडवांस एडिटर, इसके अंदर आप किस तरीके से जो है वो कोड कस्टमाइज कर सकते हैं, स्क्रैच से कोड कैसे लिख सकते हैं, तो वो हम देखेंगे बेसिक। और उसमें डिफरेंट हम देखेंगे किस तरह से क्या क्या तरीके ये ट्रांसफॉर्मेशन हम कर सकते हैं, फंक्शंस क्या होते हैं, पैरामीटर्स क्या होते हैं, ये सारी चीजें जो है हम ये जो एडवांस पावर क्वेरी वाला है मॉड्यूल इसके अंदर इंशाल्लाह देखेंगे। और ये सबसे ज्यादा इफेक्टिव है, मैं आपको बताऊं, जब आप प्रैक्टिकली किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं और आपका डेटा एक्सेल के ऊपर है मैनेज हो रहा है तो इतना आपने खुद एक्सपीरियंस किया होगा, किया है काम कि इतना टेढ़ा मेढ़ा डेटा होता है एक्सेल पे जिसका जैसा मर्जी आता है वैसे रिकॉर्ड करता है डेटा, कहीं से डेटा आ रहा है तो उसने अब जैसे उसका दिल करा वैसे उसने बना दिया। आपके पास पुराना डेटा पड़ा हुआ है, आपसे पहले कुछ लोग काम करते थे उसके ऊपर, वहां पास तो आते हैं स्टूडेंट्स जो आ रहे होते हैं कोर्स के अंदर अपना डेटा लेकर आ रहे थे कि सर जिसका जैसा दिल करा उसने वो शीट बना दी, उसने दूसरी शीट बना दी, ऐसे तीसरी बना दी, अब वो तीनों अलग तरीके का डेटा है, अब उनको आप कैसे कंबाइन करें, उनको आप करेक्ट कैसे करें, ट्रांसफॉर्म कैसे करें और कैसे ऐसे करें कि अगली बार ना करना पड़े आपको। असल बात ये है एक्सेल में आप कर लेते हैं डेटा ट्रांसफॉर्म, लेकिन क्या होता है जब अगली बार डेटा आता है तो फिर से वो प्रोसेस चलाना पड़ता है। पावर क्वेरी का एडवांटेज ये है कि आप एक मरतबा जो डेटा का प्रोसेस ट्रांसफॉर्मेशन का चला देते हैं और वो सेव कर लेते हैं अपने पास, तो अगली बार जब डेटा आता है तो वो क्या करता है ऑटोमेटिकली वो प्रोसेस चला के और जो है उसको वो कर देता है, रिफ्रेश कर देता है आपके डेटा, तो आप उस चीज से बच जाते हैं जो आपको मैनुअली करनी पड़ती है, ठीक है। उसके बाद हम मूव करते हैं एडवांस डेटा मॉडलिंग एडवांस डैक्स के ऊपर। तो मैंने जैसे शुरू में जिक्र किया था कि जी हम बेसिक डैक्स तो देखेंगे, बेसिक डैक्स में भी काफी सारी चीजें देखेंगे हम, ठीक है ना, लेकिन फिर एडवांस किस्म की कैलकुलेशन है, बहुत तरह की एनालिसिस है जो आप फिर सिंपल फॉर्मूला से नहीं कर सकते, तो उसके अंदर फिर या फिर आपके पास जो डेटा है वो इतना सिंप्लीफाइड नहीं है, डेटा कॉम्प्लेक्स है, उसमें आपके पास परचेज का डेटा भी है, सेल्स का डेटा भी है, आपके पास जो है मार्केटिंग का डेटा भी है, आपके पास दूसरा डेटा भी है, उनको आपने कैसे कंबाइन करना है और कंबाइन करके रिपोर्ट कैसे बनानी है, डिफरेंट मॉडलिंग टेक्निक्स कैसे इस्तेमाल करते हुए आपने कंबाइन करना है, वो सारी चीज़ें उसमें एडवांस फॉर्मूला है, यूज रिलेशनशिप है। मिसाल के तौर पर कि जी आपके पास एक ही टेबल में दो डेट के कॉलम आ रहे हैं, एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो अब एक जो है वो मिसाल के तौर पर ऑर्डर की डेट है, एक जो है वो जो आपने डिलीवर किया उसकी डेट है, अब इन दोनों के हिसाब से आपने रिपोर्ट बनानी है तो कैसे बनाएंगे, किस फॉर्मूले, क्योंकि आप एक खैर अभी हमने मॉडल पढ़ा नहीं तो मॉडल हम देखेंगे तो उसमें आपको आइडिया होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो हम इस वाले मॉड्यूल के अंदर देखेंगे कि किस तरह से हम एडवांस फॉर्मूला यूज़ करते हुए एडवांस कैलकुलेशन को काम कर सकते हैं। जैसे एक क्रॉस फिल्टर का एक फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला ऐसे ये कॉम्प्लेक्स फॉर्मूला है, और इसके अलावा भी और बहुत सारे फॉर्मूलाज हैं जो हम इसके अंदर चल रहे मॉडल, ठीक है। उसके बाद जैसे अभी मैंने कहा कि हम अपने रेगुलर जो हमारा बेसिक टू
जो जो हमारे यानी इनिशियल जो 2 महीने में हम जो करेंगे मॉड्यूल 4 तक, उसके अंदर भी हम ये चीजें कवर करेंगे। लेकिन तो उसके बाद हम आ जाएंगे अपने जो आर्टिफिशियल एआई के जो फीचर्स इसके अंदर बिल्ट इन है। 2 तरह से एआई के ऑप्शन आपको अवेलेबल है पावर बीआई डेस्कटॉप के अंदर। एक जो है वो आपके जो इसके अंदर बिल्ट इन ऑप्शन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के, जैसे उसके अंदर मैंने कहा Q&A है और आपके पास स्मार्ट समरी है और इसी तरह एक डिसीजन ट्री है, की इन्फ्लुएंसर्स हैं, ये कुछ है मतलब बिल्ट इन है। इसमें आपको बीआई लिखना नहीं पड़ता, यानी जो पीछे स्क्रिप्ट है वो लिखना नहीं पड़ता आपको, आप डायरेक्टली उनको यूज कर सकते हैं। उसके अंदर विजुअल लें, डेटा रखें, उसके अंदर स्मार्ट समरी है, इसमें आपके पास कोई टेक्निकल नॉलेज होना जरूरी नहीं है। आप जब विजुअल पे क्लिक करें, स्मार्ट समरी पे क्लिक करें, वो खुद ही क्रिएट कर देगा आपके लिए, ठीक है ना। तो इस तरह की ये चीजें जो है वो आप बना सकते हैं। लेकिन उसमें फर्दर एडवांसमेंट अगर हम जाएं तो जैसे स्मार्ट नैरेटिव है, अब इसको एक तो स्मार्ट नैरेटिव उसने सिंगल क्लिक पे क्रिएट कर दिया, इसको कस्टमाइज कैसे कर सकते हैं, इसमें और मजीद डेटा कैसे ऐड करा सकते हैं, अपनी मर्जी का नैरेशन कैसे डाल सकते हैं इसके अंदर, वो हम इस एडवांस वाले उसके अंदर देखेंगे कि स्मार्ट नैरेटिव को आप कैसे मजीद कस्टमाइज कर सकते हैं। ऐसे ही जो Q&A विजुअल को ट्रेन कैसे करते हैं, वहाँ हम सिर्फ Q&A विजुअल देख लेंगे कि Q&A विजुअल जो है वो कैसे आप क्वेश्चन टाइप करते हैं और तो जो आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ उसको कैसे कस्टमाइज किया जाता है, कैसे आप उसको जो है वो ट्रेन कराते हैं, कैसे सिनोनिम्स ऐड करते हैं और दूसरे फीचर्स रखते हैं, वो इस वाले मॉड्यूल के अंदर हम देखेंगे। की इन्फ्लुएंसर एक विजुअल होता है, डीकम्पोजिशन भी होता है, ये 2 भी एआई के ही फीचर्स हैं। ये हम डिटेल के अंदर देखेंगे कि एक डेटा आपके पास है और एक वैल्यू आपके पास आई है, उसको कौन कौन से जो है वो फैक्टर्स हैं जो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, जैसे सेल आपकी ड्रॉप हो रही है या आपका जो है वो कॉस्ट बढ़ रही है, तो आपके ऑर्गेनाइजेशन में कौन कौन से फैक्टर्स ऐसे हैं जो उसको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, तो ये वो चार्ट आपको बना के एनालिसिस करके देते हैं उसके। तो ये जो है वो आप ये इसके अंदर इस मॉड्यूल के अंदर हम डिटेल के अंदर देखेंगे इंशाल्लाह। ये इसकी एक एग्जाम्पल है छोटी सी, किस तरह से आप जो है वो कॉन्फिगर कर सकते हैं इसको जो है Q&A। ये स्क्रीन है जहाँ से आप जो डिफरेंट जो टीच Q&A का नाम जी। नहीं नहीं भाई, अभी तो मैं बताया कि क्लीनिंग के लिए हम करते हैं पावर क्वेरी का इस्तेमाल। आप अपने सोर्स डेटा को छेड़ेंगे नहीं, वरना वहां करना है तो फिर यहाँ क्या फायदा, ठीक है ना। तो आपके पास डेटा जिस शक्ल में है उसी शक्ल में रहे, हम उसको पावर क्वेरी में लेकर आएंगे, वहां सारा क्लीनिंग करेंगे, उसकी सारी ट्रांसफॉर्मेशन वहां करेंगे हम उसकी। वहां करने के बाद वो उस पोजीशन में आ जाएगा जिससे आप पिवट बना सकते हैं या एनालाइज कर सकते हैं, इसे हम टेबुलर फॉर्म कहते हैं। उस फॉर्म में जब वो आ जाएगा फिर आप उसको ले जाएं अपने मॉडल के अंदर, और वहां पे भी ये टैक्स वैक्स लिख के आप जो है वो एनालिसिस कर सकते हैं। आपका डेटा सोर्स में बिगड़ी हुई शक्ल में ही रहेगा, सही है, और उसी शक्ल में बढ़ता भी जाएगा। आपने उसको कनेक्ट कराया हुआ पावर क्वेरी के साथ, उसमें ट्रांसफॉर्मेशन की हुई और वो आगे लेकर जा रहा है ट्रांसफॉर्म डेटा। तो अगली बार जब डेटा बढ़ेगा आप रिफ्रेश चलाओगे खाली, वो डेटा आएगा इसमें पावर क्वेरी में, जो आपने स्टेप्स लिखे हुए ऑलरेडी उनसे गुजरेगा जो ट्रांसफॉर्मेशन के स्टेप्स से, डेटा क्लीन हो जाएगा और आगे चला जाएगा, आपका डैशबोर्ड जो बना हुआ रिफ्रेश हो जाएगा। ये तो मजा है, वरना फायदा क्या है। तो ये है आपके पास इंशाल्लाह, ठीक है ना। तो ये AI के फीचर्स हम डिटेल में देखेंगे, और फिर हमारा फाइनल जो मॉड्यूल है विच इज पाइथन इंटीग्रेशन इन पावर बीआई। तो पावर बीआई के एक तो इसकी अपनी बिल्ट इन कैपेसिटी है कि इसमें आप ये एनालिसिस कर सकते हैं, प्लस ये आपको ऑफर करते हैं जिसे हम डेटा एनालिटिक्स कहते हैं। ये सारा कुछ एनालिसिस कर रहे थे, एनालिटिक्स पे आ जाते हैं हम, जिसमें हम बिग डेटा को एनालाइज कर रहे होते हैं, प्रिडिक्शंस कर रहे होते हैं, उसके अंदर मशीन लर्निंग मॉडल्स बना रहे होते हैं अपने, वो सारा जो है वो हम कर तो बाहर एक्सटर्नल उसके अंदर रहे होते हैं, पाइथन के अंदर कर रहे होते हैं, बट उसका जो रिजल्ट है वो हम पावर बीआई के अंदर दिखा सकते हैं। जो हमारा डैशबोर्ड बना हुआ है पावर बीआई का, उसके साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं। यानी हमने एनालिसिस किया, हमने मशीन लर्निंग मॉडल बनाया लाइक एज्योर के अंदर बनाया या पाइथन के अंदर बनाया, और उसको हमने दिखाया किसके अंदर अपने प्रेजेंट जो किया वो हमने, यानी उसमें हम बहुत सारे ऑप्शन है जी। तो उसके अंदर जो है हम डिफरेंट मॉडल्स क्रिएट कर सकते हैं, हम उस विजुअलाइजेशन क्रिएट कर सकते हैं। हम करेंगे कि जी पाइथन यूज़ करते हुए जो है वो इसकी जो अपनी लाइब्रेरीज हैं पाइथन की, उनको यूज़ करते हुए हम विजुअल्स क्रिएट करते हैं, और वो विजुअल फिर हम इंटीग्रेट कराते हैं अपने डेस्कटॉप में। जो हमारा
जो हम डैशबोर्ड बना रहे हैं, रिपोर्ट बना रहे हैं, उसके अंदर पाइथन पावर्ड विजुअल जो है वो हम यहाँ दिखा सकते हैं, ठीक है ना। तो डिफरेंट ऐसी कैपेबिलिटीज हैं जो पाइथन में है और इसमें नहीं है आपके पास डैश के अंदर, तो हम वो डेटा की ट्रांसफॉर्मेशन हम पावर क्वेरी के अंदर भी कर सकते हैं और हम पाइथन के अंदर भी कर सकते हैं। यानी इस तरह हम डेटा को कनेक्ट करते हैं पावर क्वेरी के थ्रू, ऐसी हम जो है वो पाइथन को भी कनेक्ट कर सकते हैं डेटाबेस के साथ और ज्यादा बेहतर तरीके से डेटा की ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं। तो और उसको और वो जब हमने बना लिया तो उसको इंटीग्रेट हम करा सकते हैं। यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक आर लैंग्वेज कहलाती है जो स्टैटिस्टिकल उसके लिए इस्तेमाल होती है, वो हम नहीं कवर कर रहे हैं उसके अंदर, लेकिन पाइथन हम इंट्रोडक्टरी लेवल पे कवर कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इनडेप्थ नहीं जा रहे लेकिन इंट्रोडक्ट क्यों, क्योंकि कोई लैंग्वेज लैंग्वेज ऐसी है कि आपको इसके लिए लैंग्वेज के बेसिक्स भी पता होने चाहिए कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, फंक्शंस क्या होते हैं, पैरामीटर्स क्या होते हैं, उनका काम क्या होता है। तो वो भी हम कोशिश करेंगे कि जितना नेसेसरी है वो भी कवर करें इसके अंदर, और प्लस इससे जो प्रैक्टिकल इसके जैसे मशीन लर्निंग मॉडल है, पाइथन स्क्रिप्ट को हम रन कैसे करते हैं पावर बीआई के अंदर, डेस्कटॉप के अंदर, ये सारी चीज़ें हम जाएंगे इसके अंदर इंशाल्लाह। तो हम कोशिश करेंगे देखने एसक्यूएल, मतलब देखें एसक्यूएल का एक रोल तो है बहुत ज़्यादा डेटा एनालिसिस के अंदर, अगर तो आप डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर हैं और आपके पास पूरे डेटाबेस का एक्सेस है तो आप डेटा वहाँ से क्वेरी करके एसक्यूएल के थ्रू निकाल लें, बट देर आर अदर वेज के जिनके थ्रू आप डेटा निकाल सकते हैं, जैसे पावर क्वेरी है, पावर क्वेरी आप कनेक्ट करें अपने डेटाबेस के साथ और वहाँ से भी आप टेबल उठा के ला सकते हैं, या आप पाइथन जैसे हम कर रहे हैं पाइथन के थ्रू भी आप क्वेरी कर सकते हैं और डेटा अपनी मर्जी का ला सकते हैं उठा के, ठीक है ना। तो तीन चार तरीके हैं जिनके जरिए आप क्वेरी कर सकते हैं। अच्छा, एज अ बिजनेस यूजर आपका इससे वास्ता कम पड़ता है कि आपको डेटाबेस का एक्सेस दे दिया जाए, बल्कि वो होता क्या है कि आप अपने डीबीए जो है, आप डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है, उससे आप रिक्वेस्ट करते हैं कि मुझे भाई ये चाहिए डेटा के अंदर ना, क्योंकि आप एज एन एनालिस्ट काम कर रहे हैं, एज ए बिजनेस यूजर काम कर रहे हैं, एज एन आईटी पर्सन काम नहीं कर रहे हैं, आपको नहीं चल पता कि डेटाबेस कैसे मेंटेन हो रहा है, सही है ना। डेटाबेस कैसे मेंटेन हो रहा है, कैसे चल रहा है, कौन सी चीज़ कहाँ रखी है, वो आपके डीबीए को मालूम है, डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर को मालूम है, ठीक है ना। तो वो आपको जो है आपकी क्वेरी के ऊपर अंदर ही वो एसक्यूएल लिखता है और आपको एक व्यू बना के दे देता है टेबल की शक्ल में, और उसका एक्सेस आपको दे देता है यहाँ से पावर बीआई से। तो आप पावर बीआई के थ्रू कनेक्ट करते हैं उसको, आपको क्रेडेंशियल दे देगा, आपके यूजर आईडी पासवर्ड दे देगा, सर्वर का आपको लोकेशन वो सर्वर का एड्रेस दे देगा, वो आप ये तीन चीज़ें डालेंगे वो आपको एक्सेस दे देगा। हाँ, इतनी एसक्यूएल होती है ज़्यादा से ज़्यादा आजकल जो है कि जी आपको वो स्टेटमेंट, वो भी स्टेटमेंट आपको दे देगा एसक्यूएल का, इधर सेलेक्ट का स्टेटमेंट दिया उसने आपको लिख के कि भाई इस टेबल से आपने वो पूरा टेबल अगर उठाना है तो उसने सेलेक्ट का स्टेटमेंट दे दिया आपको लिख के, वो स्टेटमेंट वो बता देगा कहाँ कॉपी पेस्ट करना है आपने, बल्कि मैं बता दूंगा आपके इसके अंदर कहाँ कॉपी पेस्ट करना है, वो वहाँ वो स्टेटमेंट कॉपी पेस्ट करें, ओके करें, वो डेटा उठ के आ जाएंगे। या अगर उसने एसक्यूएल में ही स्टेट फिल्टर लगाने हैं तो वो भी स्टेटमेंट वो आपको दे देगा, अगर वो अब तो वैसे वो अंदर से ही आपको करके देगा, लेकिन अगर आपको करना है तो वो जो बेसिक स्टेटमेंट एसक्यूएल के वो हम देख लेंगे इंशाल्लाह उसके अंदर, वो हमने आउटलाइन में मेंशन नहीं किए हुए, लेकिन जब हम डेटा एक्सट्रैक्ट कर रहे होंगे उस टाइम के ऊपर हम देख लेंगे, अगर डेटा बेस से हम डेटा उठा रहे हैं तो एसक्यूएल स्टेटमेंट्स हम यूज़ कर सकते हैं उसके अंदर, ठीक है ना। बाकी का आगे का प्रोसेस वंस का आप कनेक्ट कर लेते हैं वो सारे का सेम है, चाहे वो किसी भी डेटाबेस से कनेक्ट किए, चाहे वो आप सैप से कनेक्ट करें, चाहे ओरेकल से करें, चाहे आप एसक्यूएल सर्वर के साथ करें, जब वो एक दफ़ा कनेक्ट हो गया और डेटा उठ के आ गया तो आगे का जो एनालिसिस का प्रोसेस है वो सब में सेम है, कि वो डेटा ही है ना, वो कहीं से भी उठ के आया हो, तो ये है एसक्यूएल। तो जब हम डिस्कस करेंगे तो डिटेल में बताऊंगा कि कौन कौन से मेथड्स होते हैं, किस किस तरीके से डेटाबेस से कनेक्ट होता है, डायरेक्ट क्वेरी क्या होता है, इम्पोर्ट क्या होता है, वो सारे जब हम कर रहे होंगे कनेक्ट तो उस सब मैं डिटेल में उसके अंदर बताऊंगा कि वो कैसे कैसे आप कनेक्ट करते हैं डेटाबेस के साथ, ठीक है जी। तो ये सारे जो है चीज़ें हम इंशाल्लाह इसमें कवर करेंगे। आइडिया इज के आपको यहाँ पे ये दिखाया जाए कि भाई एक्चुअल पावर बीआई का जो डैशबोर्ड है वो दिखता कैसा है, तो वो जो है ना आपके लिए ये आ गया ना एनोटेशन, ठीक है। तो दिस इज हाउ योर पास, इफ यू अब इसमें जो है ना एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट आ जाती है, एक चीज देखें इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट आ जाती है विच इज अ ग्रेट लर्निंग फॉर यू ऑल एज वेल, के जो है वो कि ये आपका रिटेल एनालिसिस का डैशबोर्ड है। अब इसमें पावर बीआई आपको चैलेंज करती है, कैसे चैलेंज करती है, पावर बीआई कहती है आपको कि आस्क अ क्वेश्चन अबाउट योर डेटा, आप क्वेश्चन करें यहां पे, ये टॉप पे बिल्कुल, आस्क अ क्वेश्चन अबाउट योर डेटा, यहां पे आप कहेंगे टॉप परफॉर्मिंग स्टोर, ये आपको टॉप परफॉर्मिंग स्टोर बता देगी,
आप कहेंगे कि विच वन इज द लीस्ट परफॉर्मिंग स्टोर, लीस्ट परफॉर्मिंग स्टोर के नाम आ जाएंगे. विच वन हैज द हाईएस्ट स्टाफ टर्नओवर, हाईएस्ट स्टाफ टर्नओवर का डेटा, जो पीछे डेटा है, व्हाट वाज द ईयर ऑन ईयर ग्रोथ ऑफ नीपा स्टोर और व्हाट इज द ईयर ऑन ईयर सेल्स ग्रोथ ऑफ कराची स्टोर एज कंपेयर टू फैसलाबाद, लेट्स से. तो जो भी आप वो करना चाहते हैं क्वेश्चन एक्सेल में, तो आपको फिर उसके रिलेटेड आपको खुद मेहनत करनी पड़ती है. यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछे, ये फीचर का नाम है स्मार्ट नरेटिव. क्या नाम है? स्मार्ट नरेटिव. स्मार्ट नरेटिव के फीचर के थ्रू यू आस्क द क्वेश्चन फ्रॉम डेटा और डेटा आपको सामने ये पावर भी आंसर करके दे देगा और आपको इवन रिपोर्ट भी बना के दे देगा. मैं रिपोर्ट का एग्जाम्पल भी दिखा देता हूँ आपको. ये एक और एग्जाम्पल है, ये एक एचआर का डैशबोर्ड है. तो इसमें इन्होंने देखे अगेन हायर, तो मकसद क्या है कि यहाँ पे आप कोई भी क्वेश्चन पूछो, व्हाट इज द नंबर ऑफ बैड हायर्स. बैड हायर्स मतलब जो हमने हायरिंग की और उन्होंने 30 डेज में कंपनी लीव कर दी या 60 डेज में कंपनी लीव कर दी, दैट मींस व्हाट अ बैड, दैट वाज अ बैड हायर, आया और क्विकली लीव कर दिया, दैट मींस कहीं ना कहीं हायरिंग में कोई मसला होगा, वो फिटिंग ही नहीं हो पाया हमारी ऑर्गेनाइजेशन. तो ऐसे बैड हायर कितने ज्यादा हुए, कम है या ज्यादा है? मिसाल एक दे रहा हूं मैं आपको. तो आपके लिए इस ओरिएंटेशन में ये भी रखा है कि भाई एक्चुअल जो डैशबोर्ड, इतनी सारी बातें कर रहे हो, आखिर में ये दिखाओ तो सही कि वो डैशबोर्ड होगा कैसा जो मैं अल्टीमेटली बनाऊंगा. तो दीज आर द डैशबोर्ड जो इंशाल्लाह ताला जब आप ये ट्रेनिंग कंप्लीट कर रहे होंगे तो ये ऐसे डैशबोर्ड हैं, बल्कि इससे भी ज्यादा सोफिस्टिकेटेड अच्छे डैशबोर्ड आप बनाना सीख जाएंगे इंशाल्लाह ताला. बिकॉज आई ऑलवेज कॉल इट अ पार्टनरशिप. हम आपको सिखाएंगे, आप उसको अप्लाई करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, असाइनमेंट्स करेंगे, तो इट्स अ टू वे पार्टनरशिप. तो इंशाल्लाह ताला आप भी अगर साथ में मेहनत करते हुए जाएंगे तो ऑब्वियसली इंशाल्लाह ताला इससे भी ज्यादा अच्छी आउटकम आ जाएगी. लेकिन ये बड़ा अच्छा होता है कि विजुलाइज कर सके कि यार मैं अल्टीमेटली क्या चीज बना सकता हूँ. तो ये इससे भी ज्यादा अच्छे डैशबोर्ड चाहिए. ये देखिए, ये भी एक बड़ा, अब आप सोचें ऐसे डैशबोर्ड आप एक्सेल में बना सकते हैं? इमेजिन करें, सिर्फ हो ही नहीं सकता क्योंकि एक्सेल बनी नहीं है इसके लिए. एक्सेल जो कर रही है वो अच्छा कर रही है, वो अपने लेवल पे बेस्ट है. ऐसी नहीं कि एक्सेल बुरी है, लेकिन एमएस एक्सेल एक लेवल पर है, वो अच्छी है. अब हमें नेक्स्ट लेवल पे जाना है, वो ये पावर बी है. तो हमने इस पावर बी आई डैशबोर्ड में आपको सब चीजों का एक रीकैप दे देते हैं, बिकॉज इतना बड़ा डेमो हो गया तो बातों का कुछ चीजें जो है ना वो पीछे डाउन द लाइन हो जाती है. तो इट्स गुड कि हम आपको एक ओवरव्यू दे दें कि दिस इज द मॉड्यूल स्नैपशॉट. आप जो है वो यूजिंग पिवट टेबल्स एमएस एक्सेल के लिए थ्रू आप जो है वो डेटा एनालाइज करके आगे जो है वो पावर क्यूरी और पावर पिवट के थ्रू आप जो है वो पावर बीआई में डिफरेंट डैशबोर्ड्स बनाएंगे. पावर बीआई डेस्कटॉप कवर कराया जाएगा, पावर बीआई डेस्कटॉप एप्लीकेशन फर्दर डिटेल में और कवर कराई जाएगी, क्योंकि यहाँ पे मॉड्यूल 3 में इंट्रोडक्शन है. फिर यहाँ पे आके डिटेल में होगा शुरू. उसके बाद फिर एडवांस पावर क्यूरी, पावर क्यूरी के फीचर्स कवर कराए जाएंगे. एडवांस डेटा मॉडल, ये आपके ऑब्वियसली ताहिर अली साहब ने ऑलरेडी आपको इसके बारे में सारी चीजें बताई हुई है, लेकिन ये कि ये क्विक रीकैप है कि तो थोड़ा सा मेमोरी रिफ्रेश हो सके. फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फीचर्स कवर कराए जाएंगे पावर बीआई में. और उसके बाद पाइथन इंटीग्रेशन इन पावर बीआई, ये हमारा वो है पूरा डिटेल्स है हमारी. उसके बाद अब आपको शेड्यूल के बारे में बता देते हैं कि शेड्यूल क्या है हमारी ट्रेनिंग का. ये ट्रेनिंग हमारी नेक्स्ट वीक संडे से स्टार्ट हो जाएगी, 19 फेब से स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है. और ट्रेनिंग के टाइमिंग्स हैं 2 PM to 5 PM. टोटल ट्रेनिंग हमारी 3 months की रहेगी ये, ठीक है. तो आप जो है वो 2 PM to 5 PM 19 February से स्टार्ट होगी. ऑब्वियसली देन फिर भी 19 March एंड 19 April एंड 19 May, मतलब इस तरीके से तकरीबन अराउंड मिड ऑफ मे तकरीबन ये ट्रेनिंग एंड हो रही होगी, ठीक है. टाइमिंग्स हमारे 2 PM to 5 PM है. ये सूटेबल टाइमिंग्स हैं, अगले हमारे आगे रमजान भी आ रहा है, तो रमजान में भी लोग चाहते हैं कि भाई एटलीस्ट 68 से पहले पहले सब चीजें हो जाएं. तो ये 2 to 5 एक ऐसा टाइम है जो रमजान में भी बंदा कंटिन्यू कर सकता है, ठीक है ना. तो संडेज को ही होगी, एवरी संडे 2 PM to 5 PM 19 February से स्टार्ट हो रही है. और आपको ये ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद सर्टिफिकेट मिलेगा IFA UK का, जिसकी एडिशनल फीस है वो मैं आपको ऑब्वियसली आगे चल के बता दूंगा, लेकिन इसकी फीस अलग है, लेकिन IFA UK का आपको सर्टिफिकेट मिलेगा इसका. अच्छा, अब मैं आपको एक्चुअल जो सर्टिफिकेट है IFA UK का उसका प्रीव्यू भी करा देता हूँ कि ये हमारे एक पार्टिसिपेंट है जैसे आकिब जावेद, इन्होंने ट्रेनिंग जब कम्प्लीट की तो उनको जो है वो ऐसे मिला IFA UK पूरा लिखा हुआ है प्रॉपर तरीके से, कंप्लीशन सर्टिफिकेट अवार्डेड टू आकिब जावेद, रजिस्ट्रेशन नंबर फॉर सक्सेसफुली कंप्लीटिंग डैशबोर्ड रिपोर्टिंग एंड एनालिसिस विद पावर बीआई,
from UXL and an Institute of Financial Accountants endorsed program. ठीक है, तो ये और इसमें प्रॉपर सर्टिफिकेट नंबर डेट वगैरह सब चीजें इसमें एडेड होंगी, राइट? तो आप जब अपना सर्टिफिकेट लेंगे तो आपको भी इसी तरीके से नहीं, वर्किंग डेज की नहीं है ये ट्रेनिंग, ये संडे को होगी, एवरी संडे 2 PM to 5 PM. अच्छा, फर्दर कुछ पार्टिसिपेंट्स ने रेज किया शायद. जी हरेश कुमार, यू हैव अ क्वेश्चन, गो ऑन. कैन यू पुट इट इनटू अ चैट बॉक्स मे बी हरेश, एंड आई विल बी हैप्पी टू आंसर यू. जस्ट पुट इट इनटू अ चैट बॉक्स एंड आई एम हैप्पी टू आंसर यू. ओके, सो नेक्स्ट इज के अब जो है हमारे पास आ जाता है कि सर ये इतनी सारी चीजें हमने सीख ली, व्हाट इज पावर बीआई, क्लियर हो गया आपको, और पावर बीआई की कोर्स आउटलाइन क्या होगी, फिर उसके बाद पावर बीआई कोर्स आउटलाइन में हम लर्निंग आउटकम के मुझे सीखने को क्या मिलेगा, मैं क्या सीख लूंगा, वो भी हो गया. आपको एक्चुअल जो पावर बीआई के डैशबोर्ड्स हैं, जो कि आप इंशाल्लाह ताला ये ट्रेनिंग कंप्लीट जब कर रहे होंगे तब आप भी ऐसी डैशबोर्ड बनाएंगे, उसको भी आपको दिखा दिया. लेकिन आपको अभी तक ये नहीं बताया कि इस कोर्स में स्पेशल ऑफर क्या है. तो स्पेशल ऑफर हो जाए या नहीं, बस आगे बढ़ जाए. जी हमारी ऑनलाइन ऑडियंस, स्पेशल पावर, स्पेशल ऑफर हो जाए, पावर बीआई की पावर ऑफर. जी हमारी ऑनलाइन ऑडियंस देखिए चैट बॉक्स मुझे कंफर्म कर दे मुझे, नहीं तो फिर मैं स्पेशल ऑफर कैंसिल कर देता हूं और आगे बढ़ जाता हूं. क्या ख्याल है, ऐसे ही है यानी ऑफर दे दूं? ओके चले, इस पे तो बहुत जल्दी जवाब आ रहा है. वैसे मैं कोई भी सवाल पूछता हूँ सब चुप हो जाते हैं, स्पेशल ऑफर पे सवाल पूछता हूँ सब यस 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 करना शुरू कर देते हैं. चले ठीक है, गुड हो गया. ओके, सो बिफोर द स्पेशल ऑफर कम्स इन, एक क्वेश्चन था यहाँ पे हरेश कुमार का, इज देयर एनी माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफिकेशन फॉर पावर बीआई? यस, यू कैन गेट अ माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफिकेशन फॉर पावर बीआई एज वेल, बट वी currently offer IFA UK certification for Power BI. ठीक है, वैसे वो अलग है, वो फिर आप किसी और, you know, you can apply online as well through Microsoft website, वो Microsoft की certification आपको मिल जाएगी Power BI. ठीक है, but obviously एक चीज की हम आपको assurance दे सकते हैं कि जब आप Microsoft की वो certification के लिए जब आप अगर apply भी करेंगे तो हमारी जो course outline है वो in sync है, तो आप कभी भी अगर outline देना चाहते हैं तो we will be covering those topics. ठीक है, अच्छा जी, अब जो है वो ये स्पेशल ऑफर का बार बार आ रहा है मेरे पास यहाँ पे के जो है वो जो है सर स्पेशल ऑफर दे दे मुझे, तो ठीक है. तो इससे पहले जो है मैं आपको एक दो प्रोग्राम बेनिफिट्स कवर करा दूं. यू विल बी गेटिंग डायरेक्ट ट्रेनिंग फ्रॉम द एक्सपीरियंस प्रोफेशनल ट्रेनर हु आर माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड, एंड यू विल बी एबल टू गेट हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस, क्योंकि जब तक आपका हैंड्स ऑन नहीं हो सकता तब तक नाकाम, मतलब वो मजा नहीं है, तो हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होना चाहिए. यू विल बी गेटिंग द सर्टिफिकेट फ्रॉम IFA UK वंस यू कंप्लीट दिस ट्रेनिंग प्रोग्राम. यू कैन ऑल्सो, बिकॉज मेनी प्रोफेशनल्स देयर आर फ्रॉम ICAP और फ्रॉम CA और फ्रॉम ICMA और फ्रॉम ACCA और फ्रॉम देयर रिस्पेक्टेबल डिफरेंट क्वालिफिकेशन, दे कैन क्लेम देयर CPD आवर्स. एक होता है कंटिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट, CPD आवर्स. सो दिस ट्रेनिंग यू कैन कंप्लीट द CPD आवर्स ऑल्सो, and you will be getting video recorded lectures. Hum LMS ki recordings bhi aapko provide karenge. LMS ki recordings aapko 3 months, jo duration of the training 3 months plus 2 months extra. So total 5 months ke liye aapko recordings ka access bhi diya jayega isme, taki agar aapse koi session miss ho gaya hai to aap wo recording ko dekh ke cover kar sakte hain. Although aapko 100% apni attendance rakhni hai, lekin just in case agar koi emergency ho jati hai to you can cover your session from the recordings as well. Obviously this training is completely focused on job orientation. तो आपको 100% जॉब ओरिएंटेड ट्रेनिंग है. यू विल बी एबल टू डायरेक्टली अप्लाई इनटू योर वर्क डोमेन वंस यू कंप्लीट दिस ट्रेनिंग प्रोग्राम, एंड ऑब्वियसली यू विल बी बिकमिंग पार्ट ऑफ UXL एलुमना एज वेल, जिसमें हम डिफरेंट जॉब अपॉर्चुनिटी सर्च कर शेयर करते हैं. कम्युनिटी है, अगर कोई पावर बीआई का मसला आता है तो पावर बीआई से रिलेटेड आप शेयर कर सकते हैं. ट्रेनर विल बी गाइडिंग यू अलॉन्ग विद दैट एज वेल. और सबसे बड़ा बेनिफिट कि व्हाट्सएप कम्युनिटी एक्सेस है. अगर ये ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी जब 3 months के बाद, उसके बाद भी WhatsApp कम्युनिटी हमारी ओपन रहेगी, तो आपको अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप सर से पूछ सकते हैं, वो लाइफ टाइम एक्सेस है WhatsApp कम्युनिटी का. तो वी बिलीव इन बिल्डिंग अप रिलेशनशिप विद आर स्टूडेंट्स, विद आर पार्टिसिपेंट्स. तो इंशाल्लाह ताला वो एक जो बॉन्ड है दैट विल कम कंटिन्यू. अब सर कह रहे हैं सर इतने सारे बेनिफिट बता दें, अब आखिर में हमें स्पेशल ऑफर बता ही दें, अब हमसे इंतजार नहीं हो पा रहा,
ऐसा ही है सर, जल्दी से स्पेशल ऑफर बता ही दे. ओके सो स्पेशल ऑफर कम्स इन टू यू राइट नाउ. दिस कोर्स वॉज फॉर इन्वेस्टमेंट वॉज 9,850 पर मंथ एंड लमसम में 3 months की फीस थी 28,000. बट फॉर यू ऑल टूडे बिकॉज यू टुक आउट योर स्पेशल टाइम फॉर दिस डेमोन्स्ट्रेशन, देन वी आर ऑफरिंग स्पेशल डिस्काउंट फॉर यू 9,500 पर मंथ की बेसिस पर हम कर रहे हैं आपके लिए. और इसके साथ साथ इफ यू पे द लमसम फॉर ऑल 3 months देन 27,500. सो दिस इज द ट्रेनिंग. जब अभी ये डेमो हो रहा था उससे पहले ही मैंने आपको सक्सेस स्टोरी बताई कि ये 27,500 दिखने को शायद लगेंगे यार थोड़े ज्यादा है या जो भी, लेकिन इमेजिन कि ये आपकी इन्वेस्टमेंट आपके माइंड के अंदर. मेरे पास दो सक्सेस स्टोरीज अभी आपके डेमो से पहले ही पहले आई कि सर हमारा प्रोमोशन हुआ जस्ट बिकॉज वी टुक दिस स्किल, हमें वो स्किल आया, हमने पावर बी इंप्लीमेंट अपनी कंपनी प्रोमोशन किया. ये तो पहली सैलरी भी नहीं है, पहली सैलरी के 15 दिन है या 10 दिन है, ये तो एक इन्वेस्टमेंट है. आप करते हैं सामने आपकी ग्रो होती है सैलरी, आपका स्किल्स ग्रो होता है, आपको ये रिटर्न सामने वापस मिल जाता है आपकी, क्योंकि वो इनकम बड़ी होती है क्योंकि आप ज्यादा इन्वेस्ट कर अपने स्किल्स में अप्लाई कर, ऑर्गेनाइजेशन उसकी कदर करते हैं. जब आप नई जॉब में जाएंगे तो आपको अपग्रेड, क्योंकि यहाँ पे एक चीज तय है कि अगर बीआई एनालिस्ट है तो वो एटलीस्ट 100,000 रुपीज 60,000-80,000 से ऊपर आ जाए. 60,000-70,000 तो वो है जो बिल्कुल बेसिक वाले हैं, मतलब जिनको मतलब जो स्टार्ट करें, लेकिन जो थोड़े अच्छे पावर बीआई के यूजर हैं वो 100-150,000 तक भी जाते हैं. ये तो मैं आपको वो बता रहा हूँ जो एक मीडियम साइज है. अगर आप बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में अप्लाई करते हैं तो इससे भी अच्छी सैलरी पैकेजेस हैं बीआई एनालिस्ट के. तो जो सैलरी पैकेज आप अट्रैक्ट कर रहे हैं बाय टेकिंग दिस ट्रेनिंग वो बहुत ज्यादा है एज कम्पेयर टू ये पूरे 3 महीने की फीस. कहाँ एक महीने में एक सैलरी मिल जाए 1-1.5 लाख रुपए की, और कहाँ एक महीने में 9,000-9,500 या व्हाटएवर दिस अमाउंट इज, राइट? सो यू हैव टू कंपेयर दिस साइड ऑफ कि यार मुझे आरओआई मिल रहा है या नहीं मिल रहा. तो वो वी हैव कैलकुलेटेड, अल्हम्दुलिल्लाह द रिजल्ट इज वेरी गुड. बाकी तो ये ऑब्वियसली दिस इज इन टू योर के आप कितना हार्डवर्क करते हैं उसमें, कितना आप अपना. और फिर सबसे बड़ा बात कि आप जब कंपनी में जाते हैं तो एक हेजिटेशन होती है कि यार मैं किससे सवाल पूछूं. अगर बंदा पावर बीआई के डैशबोर्ड में कहीं फंस गया तो किससे सवाल पूछूं? तो आपको पीछे पता है यार लाइफ टाइम कम्युनिटी एक्सेस है मेरे पास. मैं कभी भी कोई सवाल पूछूंगा मेरे पास पीछे कम्युनिटी बैठी हुई है पावर बीआई की जो कि मुझे जज नहीं करेगी. और मेरा जो भी सवाल आ रहा है मैं स्क्रीनशॉट शेयर करूंगा या करूंगी, और वो स्क्रीनशॉट पे मुझे उसके ऊपर गाइडेंस मिल जाएगी, हेल्प मिल जाएगी, सपोर्ट मिल जाएगी, राइट? और ये तलहा भी यहाँ पे बैठा हुआ है, बहुत सारे खुद तलहा ही क्वेश्चन पता नहीं कितने कर रहा होता है, तो जो है वो आपको आंसर मिल जाता है, राइट? और वो लाइफ टाइम कम्युनिटी एक्सेस मतलब आपने कब लिया था कोर्स हमसे? तकरीबन शायद 5-7 महीने हो गए हैं, राइट? और ट्रेनिंग खत्म हो गई इसकी, लेकिन वो एक्सेस तो है ही आपके पास, राइट? तो वो व्हाट्सएप कम्युनिटी चल रही है, ये ग्रुप में सवाल पूछता है उसको ट्रेनर जवाब देते. तो ये एक तसल्ली कि यू नो पीछे कोई है. ऐसे नहीं कभी भी यूट्यूब आपको कंप्लीट नहीं दे सकेगी नॉलेज, यूट्यूब आपको बिट्स एंड पीसेस में देगी आपके हिसाब से, नहीं यहाँ पे अलमला आपके हिसाब से जो कस्टमाइज आपका जो सॉल्यूशन आपके हिसाब से आपको गाइड कर रहे. तो वो सपोर्ट होना जो है ना वो बहुत ज्यादा हेल्प करती है. एटलीस्ट मैं समझता हूँ कि मैं जब दुबई में जॉब कर रहा था एज आईबीएम में तो मैं इस चीज को काफी मिस करता था कि यार मेरे पास कोई ऐसी कम्युनिटी हो, सपोर्ट हो जो कि मेरे मसलों को समझे और उन मसलों को फिर जवाब दे सके. तो वो एक सहारा जो पीछे से होता है ना बैक ऑफ द माइंड, वो काफी ज्यादा हेल्प करता है. एटलीस्ट आई फाउंड इट वेरी बेनिफिशियल. इसलिए मैं वापस आया पाकिस्तान में, मैंने कहा ये पूरी एक डेटा एनालिटिक्स कम्युनिटी ट्रेनिंग सब चीजें ताकि सब जो उसमें से फायदा उठाएं और ग्रो करें अपने करियर में इंशाल्लाह ताला. और रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर बिल्कुल सिंपल है. ऑल यू हैव टू डू इज कि आप अपना नेम, ईमेल आईडी, सेल नंबर ये चैट में लिख लें, और आपको जो है वो ये यहाँ पे जो है वो जैसे आप ये जो है वो हाँ तो अब देखिए हरेश कुमार का एक आ गया है कि पावर बीआई एनालिस्ट अर्न्स ऑस्ट्रेलियन डॉलर 120K. देखिए मैं तो हरेश इज ऑल्सो वन ऑफ यू पर, मतलब आप में से कोई एक नया है. जो मैं बात कह रहा हूँ वो इंटरनेशनल में तसली हो गई इसकी, मतलब वो एक हो गया वो आपको क्रेडिबिलिटी मिल गई कि देखिए दिस इज द लेवल ऑफ. तो उसके आगे तो ये पीनट्स है जो अमाउंट है और जो माइंड एलिवेट होता है, राइट? सो दिस इज व्हाट, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स ऑस्ट्रेलिया से भी आते हैं और जो है वो मतलब कतर, मिडिल ईस्ट वगैरह, सऊदी, दुबई, डिफरेंट जगहों से आ रहे होते हैं. थैंक यू सो मच, थैंक यू, टेक केयर, थैंक यू, ऑलराइट, टेक केयर, ओके, अल्लाह हाफिज़.